are, I think most of the people already are aware of this method as they are practicing for many years. So, you know that in homeopathy, from the very beginning, what we learn, हमें एक चीज हमारे दिमाग में डाली जाती है दैट वी हैव टू फाइंड ए डीप एक्टिंग रेमेडी डीप केस टेकिंग एंड वी हैव टू गो इन टू द डेप्थ ऑफ ए केस आई मीन दीज आर द लाइन्स विच आर फॉर द प्रैक्टिशनर सो आई ऑलवेज वंडर दैट हाउ टू अंडरस्टैंड दैट ए फिजिशियन आई मीन फॉर ए फिजिशियन एक फिजिशियन को कैसे पता चलेगा कि वो डेप्थ में पहुंच गया पेशेंट आई मीन हाउ कुड इफ इज देयर एनी पैरामीटर इज देयर एनी गाइडलाइन इज देयर एनी मीटर यू कैन पुट हेयर ऑन योर हेड एंड इट विल से ओके नाउ यू हैव रीच्ड टू द डेप्थ ऑफ द केस या एनी मीटर वी हैव और आई मीन दैट हाउ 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 इट इज पॉसिबल फॉर ए प्रैक्टिशनर टू नो दैट द रेमेडी व्हिच ही हैज यू नो फाउंड फॉर ए पेशेंट Is it deep acting or not deep acting? And where, how deep a remedy has to work? What is the depth? From where we understand the depth of a case? I mean that how far we have to go deep? Is there any limit that, it means that from the hair to the toe, that is the deepest part. We start from the hair, hair and then go to the toe. That is the only the deepest way to go into very deep. So, what happens that when you you know when you try to extract the information jab hum information ko extract karne ki koshish karte hain so wahan kya hota hai ki bhatakne ke chances bahut zyada hote hain you know diversity ho jati hai there are many chances that we get diverse our own mind is get diversity mind like sometime we get trapped into the diagnosis sometime we get trapped into the emotions of the patient and sometimes we get trapped our own prejudices okay and that's why you know that we can't many times we are not able to conclude what do we want now coming to the Segal method if Segal method is like classical finding the deep acting remedy or deep or we go only by mind If we can go into the depth of a case, ignoring, you know, miasm, generalities, general physicals, all things that if we are ignoring them. So nowadays, you know, what is happening that you will hear many things. Aap log sunte honge, mind rubrics ke upar bahut sare YouTubes mein aapko mil jayenge. Ab to shayad bahut hi zyada hai. Aur wahan pe, you know, that you are going to listen. The meaning of the rubrics. आपको rubrics के meaning बताए जाएंगे उसको लगाने के different different तरीके बताए जाएंगे डॉक्टर सहगल का आइडिया क्या था डॉक्टर सहगल ने जब ये माइंड को शुरू किया था उनका आइडिया ये नहीं था कि उनको रूब्रिक के मीनिंग पढ़ाने I mean, his idea was not to teach meaning of the rubric. His idea was to convert the expression of the patient into the rubric. Now that is the one line expression. Now these expressions are coming from the common language of the patient. Like suppose, for example, that what we hear from the patient in our day-to-day clinic, like day-to-day practice, what happened? For example, if patient comes and he gets you know little bit irritated with you, and he says, "Doctor, you know that already so much time have been wasted." Now this is the version of the patient. Already too much time has been wasted. I have tried allopathy, homeopathy, Ayurvedic treatment, but nowhere I got any relief. Now I have a doubt in my mind if you are able to do anything in my case. Now this is the version of the patient. Now how deep we can go with this version of the patient? Either we have to make a rubric. Or to understand only this point of the patient to start in the beginning. So patient ने कहा कि भाई मैंने सब कुछ कर लिया मैंने आयुर्वेदिक भी किया मैंने एलोपैथी भी किया मैं सब ट्रीटमेंट यू नो दैट
40% of the cases in homeopathy are coming after the patient have tried most of the things, even homeopathy. As a homeopath, you get the cases where the patient has already tried allopathy, Yunani, Ayurveda, yoga, you know, homeopathy, 5 doctors, 10 doctors, all kind of medications. I mean, उस patient को जितना भी उसको मिल सकता है अपने तरीके से वो ढूंढ ढांड के कर चुका होता है. अब पेशेंट जो है वो इस बात से परेशान है कि उसको रिजल्ट क्यों नहीं मिलता. वो इस बात से बहुत परेशान है कि, तो इस बात से जब पेशेंट आपके पास तो आ गया, पेशेंट हैज कम टू यू विद दिस आइडिया दैट फ्रॉम नो वेयर ही इज गेटिंग रिलीफ एंड ही इज गेटिंग इरिटेटेड. आई मीन इन साइड ही इज लाइक रेस्टलेस और इरिटेटेड दैट व्हाट टू डू नाउ. स्टिल ही इज इन फ्रंट ऑफ यू एंड टेलिंग यू द सेम स्टोरी. Now, how to go deep now from here? I mean, what we have to ask the patient. For example, when a patient tells you that nowhere he is getting the relief, and he asks you the question, why I'm not getting relief from any treatment? Now, who will answer this question? A physician has to answer the question, or a patient has to answer the question. किसकी किसकी ड्यूटी है, इसका आंसर कौन देगा? डॉक्टर निर्मल बेहरा कोई है और कोई भी बता. डॉक्टर सुनीता सर, गुड इवनिंग सर. वी टेक परसीवरेंस एंड लाइट डिजायर. ही इज परसीवरिंग एंड नाउ वांट टू नो हाउ मच टाइम इट टेक light desire and perseverance, maybe right. यही डॉक्टर सहगल नहीं करना चाहते थे. वो कहते हैं कि पहले आप पूरे उनकी बात की पेशेंट की एक्सप्रेशन को समझ तो लो. आप रूब्रिक, डॉक्टर सहगल ने ना कभी भी रूब्रिक की तरफ ध्यान नहीं दिया. वो ही कहते थे पहले अब पेशेंट आया आपके पास, उसका एक एक्सप्रेशन है कि भाई मैं कहीं से ठीक नहीं हो रहा हूँ अभी तक. अब हम मैं जब पेशेंट को इस बात को समझना चाहता हूँ तो मैं पेशेंट से पूछता हूँ कि तुम बताओ तुम अभी तक ठीक क्यों नहीं हो. कोई तो वजह होगी ना भाई, डॉक्टर अच्छा नहीं मिला, दवाई अच्छी नहीं मिली, या तुमने ढंग से दवाई नहीं खाई. कोई रीजन तेरे को तो पता होगा भाई, क्या कोई तो कमी होगी ना तेरे अंदर. ऐसा तो है नहीं कि भाई होम्योपैथी तुमने 10 डॉक्टर को दिखा लिया, एलोपैथी भी खा ली, आयुर्वेदिक भी खा ली, चाइनीज भी कर लिया, सब कर ली, तुम ठीक क्यों नहीं हो रहे, क्या प्रॉब्लम. अब यहां से पेशेंट को जो भी वो पेशेंट बोलता है ये होता है हमारा को थोड़ा सा हम नीचे अंदर थोड़ा उसके अंदर घुसे, उसको बोलने का मौका दिया. पेशेंट हमारे पास आता क्यों है? क्योंकि उसको हमें उसको जो मेडिकल साइंस है उसको बोलने का मौका नहीं देती. हम लोग पहले ही प्रज्यूम कर लेते हैं कि रूब्रिक बनाना है. सो दिस इज व्हाट डॉक्टर सहगल वांटेड दैट वी शुड नॉट मेक रूब्रिक एट द वेरी फर्स्ट स्टेज. रेदर देन वी लाइक टू हियर द पेशेंट, उसकी बात तो सुनो, कहना क्या चाहता है. हम इतने उतावले क्यों है कि रूब्रिक बना के मेडिसिन दे के फटाफट उसको क्लिनिक से बाहर निकाल दे. उसने क्या कह दिया? उसने यही तो कहा कि भाई डॉक्टर मैंने सारा इलाज कराया, सब कुछ कराया, अब ठीक है मैं आपके पास आया हूँ, ज्यादा उम्मीद तो है नहीं मेरे को कि मैं ठीक हूंगा. अब पेशेंट जो है वो सबसे पहले एक स्टेज है कि वो आया है, वो डाउटफुल ऑफ रिकवरी में है. पहली बात उसको डाउट है कि भाई होऊंगा, अब यहाँ भी होऊंगा कि नहीं होऊंगा. तो पहला क्वेश्चन है पेशेंट से कि भी अब तुम मेरे पास तो आ गए हो, तो तुम क्या सोच रहे हो कि भी तुम यहाँ आके ठीक हो जाओगे या यहाँ आके भी नहीं ठीक होगे? तुम क्या मतलब व्हाट फीलिंग यू आर कैरिंग नाउ? तुम्हारे अंदर क्या फीलिंग है? तुम क्या लेके आए हो मेरे पास? उम्मीद लेके आए हो, ना उम्मीदी है, क्या है? तो देयर आर टू थिंग्स. इधर द पेशेंट विल से यस आई एम होपफुल दैट यू विल मेक मी बेटर, और ही विल से नो आई हैव अ डाउट. Still, I have a doubt, doctor. You know, frankly, I tell you, I have a doubt whether I will get better or not. Or the patient says, I am hopeful. Or the patient says, no, I am positive that I will get better. Because patient has come to you, so there has to be some reason. Doubt, hope, or positive. There are 3 approaches the patient has come to you. That is the first point for him to understand. Now, the second question is, my first question was, तुम ठीक क्यों नहीं हुए अभी तक? इसका क्या कारण हो सकता है? कहां फंसे हुए हो भाई? तुम डॉक्टर को बता नहीं पाए प्रॉपरली, डॉक्टर तुम्हारी बात नहीं समझ पा रहा है. ये तो पेशेंट बताएगा ना, मुझे क्या पता कि वो क्यों नहीं ठीक हो रहा अभी तक.
या तुमने ढंग से इलाज नहीं करवाया अभी तक, तुम्हारे में कोई कमी है, डॉक्टर में कोई कमी है, दवाई में कोई कमी है, भगवान तुम्हें ठीक नहीं करना चाहता। अब कई बार पेशेंट क्या बोलता है, ऐसा भगवान की मर्जी, जब वो चाहेगा ठीक कर देगा। अब आपके जो जितने भी रूब्रिक आपने दिमाग में बनाए वो सारे फेल हो गए, क्योंकि उसने तो कहा जी नहीं ठीक हो रहा, का मतलब है थोड़ा सा भगवान की मर्जी, जब चाहेगा ठीक कर देगा, नहीं चाहेगा तो नहीं करेगा। आप क्या करें, मेरा तो काम है, मेरा काम है, मेरा धर्म है, मैं दवाई लेना, मैं तो दवाई ही तो ले सकता हूं, बाकी तो मैं कुछ नहीं कर सकता। अब सारा ट्रैक ही बदल गया, पेशेंट जो है वो आपके पूरे केस टेकिंग का ट्रैक बदल देता है। आप एक क्वेश्चन पूछते हो उससे तो वो ट्रैक सारा ट्रैक को चेंज कर देता। अब सपोज करो हमने पहले आपको तीन चीजें बता दी कि एक पेशेंट आपके पास जो आया है उसके मन में आपके प्रति, इलाज के प्रति, अपनी बीमारी के प्रति, तीन चीजें। यू हैव टू नोट थ्री थिंग्स इन ए पेशेंट इफ यू वांट टू सी द डेप्थ ऑफ द केस। पेशेंट्स फीलिंग फॉर हिज ओन प्रॉब्लम, पेशेंट फीलिंग्स फॉर द ट्रीटमेंट, पेशेंट फीलिंग फॉर द मेडिसिन एंड द पेशेंट फीलिंग फॉर द डॉक्टर फॉर हुम ही वांटेड वांट ट्रीटमेंट। जिसके पास आया उसके प्रति भी तो कुछ होगा ना, श्रद्धा है, भक्ति है, कहीं से सुन के आया है, विश्वास से आया है, क्या सोच के आया होगा। तो ये तो वो पेशेंट बताएगा कि टॉप मोस्ट फीलिंग उसकी क्या थी। डॉक्टर साहब मैं तो आपके बारे में बड़ा सुन के आया हूँ। अब पेशेंट ने पहली पहली फीलिंग जो है वो एक्सप्रेस कर दी कि वो आपके पास बहुत नाम सुन के आया, ही हैज हर्ड अबाउट यू अ लॉट एंड दैट हैज ब्रॉट द पेशेंट टू यू। अब डॉक्टर साहब मेरे को उम्मीद तो नहीं है कि मैं ठीक हूंगा, फिर भी मुझे लगता है कि हो सकता है कि आप मुझे ठीक कर दें। ये पेशेंट का है डाउटफुल है, रिकवरी प्लस होप है। तो डॉक्टर मानने शुरू किया परसीवरेंस प्लस होप, मैंने शुरू किया डाउटफुल ऑफ रिकवरी प्लस होप से कि भाई उसको डाउट है प्लस होप है तभी वो आया है। तो होप रखे तो आया है, लेकिन जरूरी नहीं है कि वो होप रखे ही आया हो डाउटफुल ऑफ रिकवरी के साथ। हो सकता है वो डाउटफुल ऑफ रिकवरी के साथ भी वो इतना ऑप्टिमिस्टिक नहीं है, स्टिल ही हैज ए नेगेटिविटी इन द माइंड, उसको लगता है। अब सपोज करो मैं पेशेंट से बहुत पूछता हूँ, शायद मुझे नहीं लगता पता कि आप लोग पूछते हैं। जब पेशेंट मुझे कहता है कि डॉक्टर मुझे होप तो है, मैं होप को ना बहुत आई ऑलवेज ट्राई टू क्लैरिफाई। सपोज फॉर एग्जाम्पल इफ आई रीच टू ए रूब्रिक होप, ओके, स्टिल आई वॉन्ट टू आई कैरी विद दिस रूब्रिक एंड आई वॉन्ट टू क्लियर फ्रॉम द पेशेंट how much hope do you have, because sometimes the patients tell you the word hope but he doesn't understand, usko pata hi nahi hope ka matlab kya hota hai. Sir hope hai kyunki samne ek dictionary mein suna hua hope koi word hota hai, jab hope tum leke aaye ho to hope ki samajh bhi hai ki hope kisko kehte hain. Hope hai andhere mein ek roshni, andhere mein ek roshni ki kiran, अंधेरा है ना, तो अंधेरे में एक रोशनी की किरण है छोटी सी, उसको लगता है कि डॉक्टर साहब मैं तो अंधेरे में बैठा हुआ था, मुझे किसी ने कहा कि आप डॉक्टर सहगल के पास चले जाओ तो थोड़ी सी रोशनी दिखी कि शायद डॉक्टर सहगल मेरा कुछ कर सकते हैं काम, उससे मेरे को थोड़ी सी होप आई, वो होप से मेरी डाउटफुल रिकवरी थोड़ी डाइल्यूट हुई, मैं फिर आपके पास आ गया। तो आपको पहले ये पता करना होगा कि सो व्हाट डॉक्टर सहगल वांटेड दैट the patient, most of the patient, they express three things most commonly: doubt, fear, anxiety. These are the very common three things in the patient whenever he comes to you. Either he is talking more about fear, mar nahi jaunga, death ho jayegi, doctor saab bacha lo, mere bachchon ka kya hoga, iska kya hoga, ya wo anxiety mein hota hai ki bhai mera kya banne wala hai, doctor saab mera future ka kya hoga, ya fir wo doubt mein hota hai ki bhai main doctor saab pata nahi mera theek hoga ki nahi hoga. Isi tarah se kya hota hai ki पेशेंट को मेडिसिन की कोई नॉलेज नहीं होती, बातें तो वो बहुत करता है बट ही हैज नो अंडरस्टैंडिंग अबाउट मेडिसिन, मेडिसिन कैसे काम करती है, वो कैसे ठीक होगा उसको ये नहीं पता, उसको ठीक होना है बस, कैसे ठीक होना वो उसको पता ही नहीं है, ही इज नाइव। वो आपसे फॉर एग्जाम्पल ए पेशेंट कम्स टू यू एंड से डॉक्टर मेक मी बेटर, आई वॉन्ट टू गेट बेटर क्विकली। अब पेशेंट ने बोला मेरे को जल्दी ठीक होना, हमने कैरी डिजायर टू फास्ट बना दिया, वी इमीडिएटली मेक ए रूब्रिक कैरी डिजायर टू फास्ट बिकॉज डॉक्टर सहगल ने बोला है कि भाई इफ ए पेशेंट सेज आई वांट टू गेट बेटर क्विकली
सो कैरी डिजायर टू फास्ट तो हो गया, बट ये उसका एक वर्जन है, फीलिंग नहीं है, ये तो वो कह रहा है. क्या वो इसको वाक्य में ही वट एवर ही इज सेइंग ही इज लिविंग, ये वो कह रहा है बस, उसको मतलब कुछ नहीं है उसके अंदर. सो वट एवर वी हियर फ्रॉम द पेशेंट इन द लाइन, वट एवर ही सेज टू यू, डॉक्टर आई थिंक आई विल नॉट गेट बेटर, सिंपली उसने बोल दिया, इट्स वेरी सिंपल, पेशेंट से आई थिंक आई विल नॉट गेट बेटर, सो वाई ही हैज कम टू यू, क्या फीलिंग लेके आया फिर. सो फीलिंग इज अ डीपर सेंस, वट एवर पेशेंट टेल्स यू इज अ मास्क, वो मास्क है साहब, उसके पीछे जाना है आपने, मास्क के पीछे. सो द डीपर फीलिंग इन सैगल मेथड इज द डीप डेप्थ इज टू नो द फीलिंग बिहाइंड वट इज टेलिंग यू इन द फर्स्ट लाइन. डॉक्टर डू यू थिंक यू विल मेक मी बेटर, डू यू थिंक आई विल गेट बेटर. सो द पेशेंट इज पुटिंग ऑनर्स टू यू, वो आपके ऊपर बात रख रहा है कि आप सोचते हो मैं ठीक हो जाऊंगा. अब आप क्या जवाब दोगे इसका, हाँ या ना, क्या कहोगे, ठीक हो जाएगा या कहोगे नहीं ठीक हो. आप तो कहोगे हाँ ठीक हो जाएगा, आपने आंसर दे दिया, तो आप व्हाट डिड यू, व्हाट हैव यू डन, आपने उसकी फीलिंग को मार दिया, यू किल्ड हिम, यू फिनिश द केस, आपने कुछ नहीं किया. तो मैं बार बार यही रिपीट करता हूं कि जब भी पेशेंट कुछ पहली लाइन बोलता है, ट्राई टू एक्सट्रैक्ट द फीलिंग बिहाइंड दैट. ये क्वेश्चन पूछा ही क्यों उसने, व्हाई डिड ही आस्क दिस क्वेश्चन कि मैं ठीक हो जाऊंगा, ये क्वेश्चन वो सबसे पूछता है या वो आपसे ही पूछ रहा है. और वेयर एवर ही गोज, अब अभी क्या है कि पेशेंट ने क्वेश्चन पूछा, हमने लाइट डिजायर लगा दी. अब लाइट डिजायर में चलो हम चले भी गए, ओके वी मेक द रूब्रिक लाइट डिजायर बिकॉज ही इज आस्किंग इफ आई गेट बेटर और नॉट गेट बेटर और डॉक्टर व्हाट डू यू थिंक, पर दवाई कौन सी देंगे लाइट डिजायर में से, दवाई कौन सी देंगे ये भी तो पता हो. इतनी सारी मेडिसिन, फिर हम तुक्के में मोडेलिटीज के रूप में बेलाडोना जेल्सीमियम स्टेमोनियम बस यहीं पर अटक जाएंगे जाकर, फिर हम लोग पूरी मेडिसिन नहीं खोज पाएंगे. सो मेरा एक क्वेश्चन जो पहला मैंने सेंटेंस दिया कि पेशेंट ने कहा कि मैंने, मेरे माइंड में इस समय डाउट है कि मैंने इतना सारा इलाज किया मैं ठीक नहीं हुआ, तो डाउटफुल ऑफ रिकवरी तो वो मान के हम चलते हैं कि डाउटफुल ऑफ रिकवरी, ठीक है. अब वो कई पेशेंट हैं, इसी लैंग्वेज को थोड़ा हम चेंज कर देते हैं. द लैंग्वेज ऑफ द पेशेंट इज, डॉक्टर साहब मैंने बहुत सारा टाइम ऑलरेडी मेरा बर्बाद हो चुका है, आई हैव ऑलरेडी स्पेंड टू मच टाइम ऑन द यू नो ऑन माय ट्रीटमेंट, फ्रॉम नो वेयर आई हैव गॉट एनी रिलीफ, I have spent so much money and I don't want to spend more money on it. तो आपके पास फिर आया क्यों, पैसा तो आप भी तो लोगे ना, आप फ्री तो ट्रीटमेंट नहीं कर रहे हो. So why a patient, for example, a patient says, I have already spent so much money on the on my case. Now I don't want to spend money on more on my case. तो भाई फिर मनी तो मैं ले ही रहा हूं ना, मनी तो तुम जब मेरे पास आए हो तो पैसा तो खर्च कर ही रहे हो ना, तो तुम मेरे पास क्या फीलिंग लेके आए हो. सर मैं सच बताऊं आपको, मैंने पता किया तो मुझे लगा कि भाई आप जो ट्रीटमेंट करते हैं ना, यहाँ पे मैंने दस होम्योपैथ को फोन किया, उसमें से सबसे चीप आप ही हो जिसका प्राइस बहुत कम है. तो मुझे लगा चलो ज्यादा पैसा तो नहीं खर्च होगा, थोड़ा ही डॉक्टर साहब लेंगे, तो आप तो 10 रुपए में दवाई दे दोगे, देख लेते हैं, चलो हो गया तो ठीक है, नहीं हुआ तो देखेंगे फिर क्या होगा. अब देखिए ये फीलिंग आपने कैच नहीं करते अगर, और आपने पेशेंट से पूछा नहीं होता कि भाई फिर वो आपको क्यों चूज किया उसने पेशेंट, क्योंकि अब पेशेंट इसको या तो खा जाएगा झूठ बोल जाएगा, लेकिन आपको ये देखना है कि वो सच बोले, आपको सच बताए कि भाई वो आपके पास क्यों आया. तो वो बोलेगा कि सर मैंने, मुझे लगा कि भाई मैं और पैसा नहीं खर्च कर सकता, ऑलरेडी मैंने बहुत पैसा खर्च कर दिया, अब मुझे लगता है कि चलो अगर थोड़े से पैसे में थोड़ा सा काम हो जाता है और इसमें मेरा इलाज हो जाए आपसे, तो मैंने सोचा कि चलो अब होम्योपैथी में करा लेते हैं. तो व्हाई पीपल कम टू होम्योपैथ, नॉट दैट वी आर सेफ और वी हैव यू नो वी आर वेरी देर होगी बट ठीक हो जाऊंगा, नहीं, एक कारण और है, हम चीप हैं, हम पैसे बहुत कम खर्च करते हैं, हम लोगों को इन्वेस्टिगेशन भी नहीं कराते हैं, हम इतना खर्चा भी नहीं कराते लोगों का, ये भी तो एक कारण है डीप में. तो
ये है सच्चाई. सो फीलिंग क्या होती है? व्हाट इज द मीनिंग ऑफ फीलिंग? फीलिंग वो है जो पेशेंट सच्चाई से आपके सामने अपनी बात को रखता है, और जो वो बात कर रहा है उसमें झूठ नहीं होना चाहिए, वो सच होनी चाहिए, उसके पीछे सच्चाई होनी चाहिए, वो क्या कहना चाहता है. लेकिन उस सच्चाई तक पहुंचने के लिए अगर आपने पहले से ही रूब्रिक बना दिया तो आप सच्चाई तक नहीं पहुंच पाओगे. तो वो डॉक्टर सैगल मेथड में, हमारे मेथड में एक डेप्थ तो है, ठीक है, और हम डीप में पेशेंट के पहुंच जाते हैं, लेकिन उसको पहुंचने के लिए थोड़ी सी कला ये है कि आपको मीनिंग ऑफ द रूब्रिक, ठीक है, आप पढ़ने के लिए अच्छा है, आप पढ़ सकते हो, कोई बात. लेकिन मैं कल ईरान का एक लेक्चर ले रहा था, तो मैंने उनको बोला कि भाई हम प्रिडिक्ट नहीं कर सकते कुछ भी, वी कांट प्रिडिक्ट एनीथिंग, हाउ कैन आई प्रिडिक्ट द थिंग्स बिफोर हैंड. मुझे नहीं पता कि दवाई के बाद क्या होगा. पेशेंट क्या पूछता है, सर ये मैं दवाई ले रहा हूं, इसके बाद क्या होगा, मैं ठीक हो जाऊंगा, मेरा कान ठीक हो जाएगा, मेरा नाक ठीक हो जाएगा, मेरा मुंह ठीक हो जाएगा, मेरा ये ठीक हो जाएगा, मेरी खांसी ठीक हो जाएगी, जिसके लिए वो आया वही तो पूछेगा ना. फॉर एग्जाम्पल, ए पेशेंट हैज कम टू यू फॉर कफ एंड यू आर गिविंग मेडिसिन फॉर एनी रीजन, आपको जो समझ में आता है आपने दवाई दे दिया उसको, तो पेशेंट तो कफ पे अटका हुआ है ना, आपने कैसे केस लिया उसको कोई मतलब नहीं है, आपने साइकेट्रिक केस लिया, आपने माइजा, बट ही इज कंसर्न कि उसकी खांसी ठीक हो जाएगी ना. अब वो आपसे पूछता है, डॉक्टर साहब दवाई के बाद मेरी खांसी ठीक हो जाएगी, हमें भी वही ठीक करनी है, वी हैव टू डू द मेक द कफ बेटर. लेकिन वो कैसे ठीक होगी ये मुझे नहीं पता, वो आज ही ठीक हो जाएगी, एक घंटे में ठीक हो जाएगी, 6 घंटे में ठीक हो जाएगी, कल ठीक होगी, परसों ठीक होगी, ये कैसे डिसाइड होगा, कौन डिसाइड करेगा इसको? हम प्रिडिक्ट तो कर नहीं सकते कुछ भी, कोई भी प्रिडिक्ट नहीं कर सकता, नॉट ओनली होम्योपैथ, कोई मेडिकल साइंस इस बात को प्रिडिक्ट नहीं कर सकती कि पेशेंट का बुखार आज उतरेगा या कल उतरेगा, परसों उतरेगा या कब उतरेगा. तो हमें प्रिडिक्शन से बचना है. अब जो आज का रूब्रिक है वो है डूइंग रॉन्ग ही हैज कम. इसको थोड़ा समझेंगे फिर इसकी कुछ दवाइयां आपको पता पढ़ाई जाएंगी. अब इसको आप लोग रूब्रिक को कैसे पढ़ते हैं, पहली बात तो रेपर्टरी में कैसे पढ़ते हैं और रेपर्टरियों में कैसे पढ़ा जाता है ये रूब्रिक. तो इसको पढ़ने के लिए पहले तो यही है कि भी सारी चीजें जो हम लोग रूब्रिक पढ़ते हैं, किताब से पढ़ते हैं, उसको पूरी ढंग से पढ़ा जाए, रूब्रिक को भी, खाली मीनिंग ही नहीं, रूब्रिक भी अच्छे से पढ़ा जाए कि रूब्रिक जो लिखा हुआ किताब में वो बुक्स में हमारी वो कैसे लिखा हुआ. अब इसको लिखा गया है रूब्रिक को डिल्यूजन रॉन्ग फेंसिस ही हैज डन. यूजली क्या होता है कि हम डिल्यूजन रॉन्ग ही हैज डन लगा देते हैं, और किताबों में फैंसी जो वर्ड है वो निकाल दिया गया है, उसको जरूरत नहीं समझी गई है, जस्ट टू शो यू के रूब्रिक जो है वो लिखा कैसे गया है. अब इसमें भी ये है कि इतना पढ़ने की भी क्या जरूरत है, जो लिखा है ठीक है, पता है ना, रॉन्ग तो किया ही है उसने, लेकिन हम रॉन्ग क्यों करें, हमें पता होना चाहिए कि भी क्या ये चीजें जो जो रॉन्ग जो वर्ड है वो हमें एग्जैक्टली पता भी है कि हम लोग लगा क्या रहे हैं. तो पहले तो ये होता है कि जो जो वर्ड फैंसी दिया गया उसको कहते हैं कि आर्टिस्टिक एबिलिटी ऑफ क्रिएटिंग अनरियल इमेजिनरी आइडिया और ओपिनियन विद लिटिल फाउंडेशन ऑफन अम्यूजिंग इन फेंसिंग ए पर्सन इंजॉय एंड कीप्स ऑन डेवलपिंग डिजाइनिंग इट टिल ही कैन टेक इट आफ्टर दैट ए पर्सन कैन लॉन्ग टू हैव व्हाट ही हैज फेंसिड. अच्छा, फैंसी का मतलब आप समझते हैं, फैंसी कैसे करता कोई, आप लोग में से जो भी फैंसी करते हैं होता है डे टू डे एवरी डे वी डू फैंसी. अरुषि हुआ, आप कभी फैंसी वर्ड को जीते हैं? सर फैंसी का मतलब प्रॉब्ली आप अपने दिमाग में कुछ गलत ही आइडिया बना रहे हो जो एग्जिस्ट ही नहीं करता, मतलब ड्रीम लाइक सिचुएशन. अच्छा, आपने कभी फैंसी करी है? हाँ बहुत बार करी है सर, ऑलमोस्ट एवरी डे. अच्छा, कैसे फैंसी करते हैं आप, कोई एग्जांपल दो. सर इट्स लाइक जैसे आप अपने दिमाग में कोई एक सिचुएशन सोच लेते हो कि फलाना इंसान मेरे से इसलिए नाराज है, शायद इसलिए क्योंकि उसको ये चीज बुरी लग गई होगी, ऐसा कुछ होता ही नहीं है, तो आप अपने दिमाग में स्टोरीज बनाते रहते हो. अच्छा, चलो उसके बारे में बात दोबारा करेंगे हम लोग, ठीक है. अच्छा, कोई और इसको बताएगा फैंसी को, आप लोग अगर फैंसी वर्ड को जीते हो और इसको कैसे जीते हैं, तो कैसे करते हैं, कोई है बताने वाला और?
और प्रिया ठाकर कोई है जो उसको थोड़ा सा जल्दी से बताएगा फैंसी वर्ड? सर फैंसी मतलब इमेजिनेशन, वो इमेजिन करता है पेशेंट। कभी फैंसी की है तुमने? यही मैं इसलिए पूछ रहा हूँ। फैंसी मतलब कुछ गलत, हाँ गलती कर दी ऐसे लगता है पेशेंट को। शिव कुमार सिंह आप बता, आप कुछ बोलना चाहते हैं आप बोल सकते हैं, आपका लिखा हुआ वो मुझे नहीं पढ़ पा रहा। और कोई पप्पू कुमार या प्रदीप? यही लगता है स्टोरी जो फैंसी जमान में जो इमेजिनेशन जाते हैं स्टोरी जाती है। अंकित आचार्य वो चलो मैं हाँ। आपको आज चलो डॉक्टर साहब आपको फैंसी वर्ड में ले चलते हैं। आज फैंसी वर्ड होता है ठीक है, वर्ल्ड एक फैंसी वर्ल्ड होता है ठीक है, जहां पे हर जगह हर तरफ हमें खुशी नजर आती है। फैंसी जो होती है वो हमेशा खुशी वाली चीजों के लिए होती है, इसलिए इस रूब्रिक जो रूब्रिक में यहाँ फैंसी वर्ड दिया है ऑथर ने वो होना नहीं चाहिए था एक्चुअली में यहाँ पे फैंसी वर्ड। फैंसी जो होता है ना वो अच्छी चीजों के लिए हमेशा आदमी को सुकून मिलती है फैंसी में रहकर। जैसे हम लोग फैंसी कैसे करते हैं, सपोज करो ये पहले नहीं होता हमारे दिमाग अचानक आ जाता है, कैसे आता है ये? सपोज करो मैं बाहर निकला। हाँ जी सर एक सेकेंड सर, हाँ। आपने कहा कि फैंसीज हमेशा प्लेजेंट होती हैं, लेकिन हाँ। वो तो रूबरी की है फैंसीज अनप्लेजेंट। अरे यही तो मैं बता रहा हूँ गलती कहाँ हो गई, ऑथर ने यहाँ पे क्या डाला उससे वो क्या कहना चाहता है ये तो समझना बेटा। पहले हम समझते हैं अच्छी चीज क्या, फैंसी हमेशा जो नेचुरल लाइफ है उसमें अच्छी चीजों के लिए ही की जाती है फैंसी। गलत के लिए अगर कोई करता है तो वो अलग बात है ठीक है। यूजली क्या होता है फैंसी में, हम लोग फैंसी वर्ड में हम जीते हैं, और फैंसी में क्या होता है कि हम अपनी फैंसी को वहां तक ले जाते हैं जहां तक हमें खुशी मिल रही होती है। कैसे होता है, सपोज करो मैंने किसी, मेरे को कुछ नहीं है, मैं बाहर वॉक पे निकला सुबह ठीक है, बाहर वॉक पे निकला मैंने देखा एक सड़क पे नई गाड़ी खड़ी है, और वो गाड़ी जो है वो चलो 25 लाख या 40 लाख की गाड़ी है। पहले तो मैंने देख ली कोई चीज, तो फैंसी करने से पहले आप उस चीज को देखते हैं, इट कुड बी एनीथिंग। आपने किसी ह्यूमन को देख लिया, आपने कोई पिक्चर में आपने कोई हीरोइन देख ली, आपने सलमान खान के बारे को देख लिया, या आपने किसी का भी राइज देखा वो राइज हुआ है ठीक है, कोई भी जो आदमी राइज किया, या आपको लगा यार आपका पड़ोसी कल तो ऐसे था यार आज तो भाई जब 25 लाख की गाड़ी ले ली, जैसे ये चीज आपके दिमाग को टकराती है आप फैंसी वर्ड में जा सकते हो, सारे नहीं जाते कुछ लोग जाते हैं। अब फैंसी वर्ड में कैसे घुसते हो, आप रस्ते में चल रहे हो आपने कार को पार कर लिया, अब आपकी फैंसी स्टार्ट हो जाती है, गाड़ी तो बड़ी अच्छी है महंगी होगी सुना तो है 25 लाख की होगी, मेरे पास तो 25 लाख है, मेहनत बहुत करनी पड़ती है 25 लाख की। अब ना आप वॉक पे तो निकले हो लेकिन आप घुस गए गाड़ी के अंदर, वॉक तो रहेगी पीछे, अब दिमाग फैंसी में चल पड़ा, फैंसी में पहले हुआ कि अब ये गाड़ी आप कैसे लोगे। तो सबसे पहली फैंसी में चीज वो होती है फैंसी उसको कहते हैं जिसको आप अचीव करने की लालसा आ जाती है आपके अंदर एक मिनट में, पहले नहीं होती वो लालसा, वो आती है देखने के बाद ही। अब जैसे किसी ने आपको फोटो भेजी, अरुषि आपकी फ्रेंड ने फोटो भेज दी मैं स्विट्जरलैंड में घूम रही हूँ, अब अरुषि की फैंसी स्टार्ट हो गई, ओ स्विट्जरलैंड एक दिन मैं भी जाऊंगी स्विट्जरलैंड, अच्छा भी तू कैसे गई स्विट्जरलैंड, अच्छा टिकट कितने की थी, ओ अच्छा 1 लाख की टिकट, जा तो सकती हूँ मैं भी, फिर क्या है मेरी दिक्कत क्या है भाई, इधर से चलो बैंक से लोन ले लेंगे, नहीं नहीं इतना तो मैं कमाई लूंगी, चलो ऐसा है कि भाई अगले साल तक हम एक टारगेट रखते हैं, मैं अपने हस्बैंड से कहूंगी भी तुम भी पैसे बचाओ मैं भी बचाएं, तो हम बच्चों को लेके स्विट्जरलैंड जाएंगे ठीक है। और अभी तक आपने स्विट्जरलैंड का एस भी तैयार नहीं किया, लेकिन आप स्विट्जरलैंड ऑलरेडी पहुंच चुके हैं ठीक है, जहाज में भी बैठ गए हो, उतर भी गए हो, स्विट्जरलैंड की वादियों में भी घुस गए हो, आप इंजॉय करे जा रहे हो जहां तक आप उसको मजा ले सकते हो स्विट्जरलैंड का, मतलब अच्छा वहां जाकर शॉपिंग भी कर लेंगे बच्चों के भी लिए थोड़ा पैसा और इकट्ठा कर लेंगे, अब आपने इंजॉय कर लिया उसको, स्विट्जरलैंड भी हो गई शॉपिंग भी हो गई, हुआ कुछ नहीं है वहां पे, फिर आपके सपना वो जो फैंसी है वो टूट जाती है, फैंसी जो है एक लेवल पे जाके वो टूट जाती है, आप उसको ग्रो करते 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 करते
एक लेवल पे एंजॉय करते हो, और एंजॉय करने के बाद वो फैंसी खत्म हो जाती है, क्योंकि उसके बाद आपके पास कोई नहीं, आप स्विट्जरलैंड से वापस आए, खत्म हो गया सारा। दिस इज कॉल्ड फैंसी कर। तो फैंसी में आप एक चीज को वहां तक ले जाते हैं जहां तक आप उसको, और ये आपकी अपनी क्रिएटिव आर्ट है, आपकी एक आर्टिस्टिक एबिलिटी है कि आप उसको कहां तक ले जा सकते हो आर्टिस्टिक बना के। अच्छा मैं फैक्ट्री खोलूंगा, शेख चिल्ली वाले सपने होते हैं ना, अच्छा फिर ऐसे करेंगे भाई, हाँ मतलब कैसल इन द एयर, उसको कहते हैं फैंसी का, और वो फैंसी अच्छी होती है। अच्छा मैं ना ऐसे करूंगा, जो हम बचपन से सुनते आए हैं, चलो भी ऐसे करेंगे, पहले मुर्गे, एक मुर्गा एक मुर्गी लेंगे, फिर उनका अंडा होगा, फिर ऐसे करेंगे अंडे से, फिर अंडे बेच के मैं 10 पैसे और कमा के फिर एक और मुर्गा मुर्गी ले लेंगे, फिर ऐसे करते पोल्ट्री फार्म खोल लूंगा, फिर पोल्ट्री फार्म करके ऐसा करेंगे फिर चिकन तो मैं, जो बेकार हो जाएंगे वो तो मैं दे दूंगा होटल वाले को, तो और पैसे भी आ जाएंगे, फिर मैं दो एक और खोल लूंगा, अच्छा ऐसे करके ना फिर मैं अंडों की एक फैक्ट्री खोल। अब आप एंजॉय करो जहां तक एंजॉय कर सकते, ना तो अंडा ना मुर्गी है ना कुछ भी नहीं वहां पर, तो फिर आप खाली हाथ वैसे बैठे हुए हो, तो आपकी क्रिएटिविटी में अंडा भी आ गया मुर्गी भी आ गई फैक्ट्री भी आपने बना ली, कुछ पाया वहां कुछ नहीं, इसको कहते हैं फैंसी लैंड। ठीक है, अब यहाँ पे क्या हो गया कि रूब्रिक में जब लिखा होगा डॉक्टर कैंट ने, तो उन्होंने इसको ये बताया कि वहां रॉन्ग एक्चुअली में क्या है कि पेशेंट अब रॉन्ग को ही क्रिएट करे चले जा रहा है। मतलब यूजली होना क्या चाहिए कि जो फैंसी वर्ड है वो अच्छी चीज के लिए ही होता है, लेकिन यहाँ पे एक एरर हो ये माइंड का, माइंड ने क्या कर दिया, इसके इन पेशेंट्स के माइंड ने जिनमें ये रूब्रिक है उनके माइंड ने रॉन्ग को फैंसी कर लिया, जो गलत है, वो होना नहीं चाहिए। इसलिए आपका जो क्वेश्चन है आरुषि कि भाई ये तो रूब्रिक रॉन्ग में पड़ा हुआ फैंसी, तो आप तो कह रहे हो अच्छे के लिए, होता अच्छे के लिए है इसलिए रूब्रिक में पड़ा हुआ है, और वो फ्यू मेडिसिन के लिए ही है, इसलिए इस पे ध्यान देना जरूरी है कि पेशेंट क्या करता है, वो उसमें रहना शुरू, उसी में रहना शुरू कर देता है, और रहते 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 उसको पनपनाता रहता है, रोज के रोज पनपनाता रहता है उसको, और वो उसमें से बाहर नहीं आ पाता, उसको जो है वो रॉन्ग को भी इंजॉय कर रहा है, मतलब वो उस डिप्रेशन में उस रॉन्ग को भी वो इंजॉय ही कर रहा है, जबकि दूसरे लोग परेशान है उसके उससे। अब ध्यान मैंने क्या दिया था, आफ्टर दैट ए पर्सन कैन लॉन्ग टू हैव व्हाट ही हैज फैंसीड। अब एक बार आपने फैंसी कर ली तो आप उसको, आपको मन जो लगता है रसाता रहता है कि मैं उसको जो है मैं किसी भी तरीके से उसको ले पा लू मैं कहीं से भी। और रॉन्ग क्या होता है, रॉन्ग होता है कमिटिंग ए सिन, डूइंग समथिंग दैट इज नॉट इन अकॉर्डेंस विद व्हाट इज मॉरली राइट और गुड, एंड आफ्टर दैट वन गेट्स द गिल्ट फीलिंग। रॉन्ग वही हो सकता है जो आपको लगे पाप हो गया है, और उससे आप गिल्ट फीलिंग में चले जाओ, तो वो रहेगा, अदरवाइज नहीं रहेगा रॉन्ग वर्ड। तो जैसे पेशेंट, अब पेशेंट आपसे आते हैं बोलते हैं डॉक्टर साहब एक ने मेरे से गलती हो गई, अब गलती हो गई तो आप सीधा रॉन्ग मत लगा दो, आप बताओ कि गलती हुई तो पछतावा हो रहा है, ऐसा तो पछतावा ज्यादा नहीं है, बस ये है कि भाई मेरे को ना शायद सुबह उठ के मेरे को भी वॉक पे जाना चाहिए था डॉक्टर साहब, मैंने ना इस बात को इग्नोर कर दिया, अब मुझे पता तो था कि भाई मेरे घर में शुगर डायबिटीज की आजकल बीमारियां डॉक्टर साहब बहुत हो गई है, तो मेरे को भी डॉक्टर साहब वॉक पे जाना चाहिए था, अब कह रहे हैं कि मैंने नहीं ध्यान दिया और नहीं गया वॉक पे, अब मेरे को लग रहा है यार चले जाते तो अच्छा था, अब खाम खाम में बीमारी सर पे पड़ गई है। अब पेशेंट ने वर्ड यूज किया गलती, लेकिन अगर वो कहता है कि नहीं मैं, मुझे इस गलती का कोई बहुत ऐसा कोई पछतावा नहीं है, मुझे लगता है भी मुझे नहीं करना चाहिए था बस, तो हम हाँ रॉन्ग वर्ड नहीं लेंगे, वहां कौन सा वर्ड लेंगे फिर बोलो, पेशेंट गलती वर्ड तो बोल देता है, लेकिन गलती का मतलब रॉन्ग नहीं है हमेशा, रॉन्ग हमने वही वर्ड लगाना जहां पे उसको लगे कि उससे बहुत बड़ी डॉक्टर साहब बहुत मुझे तो ऐसा लगता कि बस मैं अपने को आप मतलब माफ नहीं कर सकता, वहां वो गलती हो उसे गलती कहते हैं रॉन्ग। और अगर वो ये वर्ड यूज नहीं करता तो हम क्या कहेंगे उसको, कौन सा वर्ड यूज करेंगे बताएं जी, कोई बताए, गणेश कौन बताएगा, ब्लेम डॉक्टर कपिल, डॉक्टर निर्मल आप कुछ बताएंगे अगर पेशेंट की मिस्टेक, हाँ जासमिन भी ठीक है, और मिस्टेक एक मिस्टेक वर्ड भी है, एक और वर्ड भी है एरर, हाँ जी एरर भी है, हाँ एरर भी है, वेरी गुड, एक वर्ड एरर भी है हमारे पास, तो हम अब हम तुरंत ही फटाफट चलते हैं और यहाँ से बाहर निकलते हैं। सर मिस्टेक एरर और फॉली में डिफरेंस समझा देंगे प्लीज, मैं वही करने वाला हूँ, अभी वही करने वाला हूँ, नहीं तो आप फिर इसी में गलतियां करते रहोगे रिपर्टरी में।
तो पहले तो ये हो गया, मैंने आपको बता दी कि रॉन्ग में एक गिल्ट फीलिंग जरूर होती है, गिल्ट के बगैर रॉन्ग नहीं आएगा, ठीक है। लेकिन क्या होता है, इट कैन हैपन नोइंगली और अनोइंगली। गलती देखो हर एक से होती है, आप गलती को लेके पालते नहीं हो। अच्छा ये बताओ कि गलती, सपोज करो एक आदमी से गलती तो हुई बचपन में, या उसकी हुई जवानी में, या उसने कुछ गलत किया बीमार होने से 5 साल पहले, वो उस गलती के बारे में बात कर रहा है कब, जब वो बीमार हुआ है। तो पहले वो उस गलती को क्या ले रहा था। सपोज करो एक एक आपको पेशेंट बोलता है कि डॉक्टर साहब मेरे को प्रॉब्लम तो 5 साल से है, लेकिन शायद मेरे से डॉक्टर साहब एक बहुत बड़ी गलती ये हो गई कि मैंने उस समय ध्यान नहीं दिया, और मुझे आज ऐसा लग रहा है यार। आप देखो डॉक्टर साहब, उससे ना मैंने सारी जिंदगी मेरी खराब कर ली, बच्चों की जिंदगी भी खराब कर ली, सबका। मुझे बड़ी एक फीलिंग हो रही अंदर से कि मैंने जो है वो गलत कर लिया। अब बात है कि गलत फीलिंग उसको आज क्यों आ रही है बीमारी के टाइम पे, पहले क्यों नहीं आई ये फीलिंग, इतनी स्ट्रांग क्यों नहीं हुई। तो एक बात का ध्यान दीजिए, फीलिंग्स तब स्ट्रांग होती हैं जब पेशेंट बीमार होता है। इसलिए हम बीमारी से पहले की फीलिंग नहीं पकड़ते, बीमारी के पहले की फीलिंग जो होती है वो वीक होती है, वो हमें इतना ज्यादा अच्छा कंक्लूड नहीं करती कि बीमारी से पहले पेशेंट। हाँ, हमें पेशेंट को बीमारी से पहले वाली स्टेट में लेके जाना है, ना उससे कम ना उससे ज्यादा, वो जैसा था उसको वहीं पे वापस ले जाना। दैट इज द मैटर ऑफ हेल्थ, हमें रिस्टोर करनी है हेल्थ, जैसे था वैसे ही जाएगा बस वो वापस, उससे कम ज्यादा नहीं है। लेकिन वो अपने बुरे कामों पे खुद ही सोचेगा कि उसको करने चाहिए थे या उसको नहीं करने चाहिए थे। अब हम बात करते हैं जल्दी से कि मेरा कहना ये है कि गलती जो हो जाती है वो नोइंगली अननोइंगली हो जाती है। किस गलती क्यों हो जाती है, लैक ऑफ नॉलेज की वजह से भी हो सकती है, ओवर एम्बिशन हो गया। अब आपने पैसा लगा दिया ज्यादा, अब ज्यादातर लोग क्या है जो शेयर मार्केट में है या जो मार्केट में काम करते हैं, सामान ज्यादा खरीद लिया, फंस गए। अब उनको लग रहा है यार इतना सामान हमने दुकान में डाल लिया, बिका तो है नहीं, अब पछतावा हो रहा है यार कई को, अब इसका और सब कुछ हो ही नहीं सकता। अब बहुत सारा दिन मैं सारे रात यही सोचता रहता हूँ यार इसका क्या होगा। या आप किसी इन्फ्लुएंस या पावर के नीचे आ गए, या कोई ड्रग ले लिया आपने, तो वहां से भी ऐसा हो सकता है। अब मिस्टेक क्या है, एन एरर कॉज बाय लैक ऑफ अटेंशन। अब इसमें एरर और मिस्टेक का थोड़ा सा फर्क है बस इसके अंदर। इसमें क्या होता है मिस्टेक में, कि पेशेंट ये कहता है कि डॉक्टर साहब ऐसा है कि अब मेरे को इतनी नॉलेज तो थी नहीं, अब नॉलेज नहीं थी, या मैं कौन सा डॉक्टर इतना पढ़ा लिखा था कि मैं समझता। अब मेरे को किसी ने कहा कि भाई ये काम कर लो, मैंने कहा चलो ठीक है, अभी सही कह रहा होगा, अब मैंने भी कर लिया, मुझे थोड़ा इतनी समझ थी कि भाई ये नहीं करनी चाहिए थी। तो मिस्टेक समथिंग डन एज ए रिजल्ट ऑफ नॉट अंडरस्टैंडिंग प्रॉपरली ए पर्टिकुलर सिचुएशन। मतलब मेरे को ना एक्चुअली समझ नहीं आया कि ये मेरे साथ ये हालात हो जाएंगे। अब क्या है कि मेरे को गुस्सा इस बात का है, तो हमारे पास रूब्रिक है एंगर मिस्टेक अबाउट, कि मुझे गुस्सा इस बात का है कि भाई मैंने यार उसी समय बात को सही कर लेता तो ठीक हो जाती, इतनी बात पड़ती ही ना कम से कम। फिर है एरर, एरर वर्ड आता है ए डेविएशन फ्रॉम एक्यूरेसी एंड करेक्टनेस। अब एरर क्या होता है, जैसे हमने 100, 101 लिखना है, उसकी जगह लिख गए 110, अब वो एक एरर हो गया जल्दी में कि मेरे को पढ़ने में मेरे से दौड़ साहब थोड़ी सी क्या होता है जल्दीबाजी में, मैंने पढ़ा, मैंने देखा लिखा था 101, मैंने पढ़ लिया 110 और मैं चढ़ गया बस के ऊपर। अब बस में चढ़ गया तो मुझे पता चला यार तो गलत बस में चढ़ गया। यहाँ ये एरर हो गया कि आपने पढ़ गलत लिया। अब एरर इन जजमेंट होता है, जैसे एक रूब्रिक है डेल्यूजन, एरर ऑफ पर्सनल आइडेंटिटी। ये रूब्रिक किसने लगाया है, एरर ऑफ पर्सनल आइडेंटिटी, डॉक्टर निर्मल या कोई भी जो बड़े हैं हमारे साथ सीनियर। आपकी आवाज नहीं आ रही डॉक्टर निर्मल, अगर आप बोल रहे हैं तो आवाज नहीं आ रही, या डॉक्टर अमरजीत पान कोई भी जो सीनियर हैं, हेमंत जगताप, इस रूब्रिक को बताएंगे। हाँ सर, इन साइकेट्रिक केसेस, इन हिस्टोरिकल केसेस, वी ऑफन अप्लाई दिस रूब्रिक। डॉक्टर भी तो इतना आसान रूब्रिक है, आप तो इसको मतलब कहीं भी लगा सकते हो डॉक्टर साहब, कहीं भी। ये तो एक तरह से डॉक्टर साहब आम, एक तरह से आम रूब्रिक हो जाता है एरर ऑफ पर्सनल आइडेंटिटी। और कोई बताना है पर्सनल आइडेंटिटी कैसे होती है। देखिए पेशेंट जो है ना वो कुछ भी हो सकता है, वो बॉस हो सकता है, वो बहुत पावरफुल इंसान भी हो सकता है, वो ओरिजिनल में हो सकता है,
लेकिन उसको ना आइडेंटिटी, अपनी पर्सनल आइडेंटिटी बताने में, मैं अपनी पर्सनल आइडेंटिटी क्या बता रहा हूँ के भी डॉक्टर साहब ऐसा है, मेरे को तो सारी नॉलेज है, मेरे को सब पता, आपको बताऊं वैसे ना मैंने सब, मैं ना मेरे को लोग ना मूर्ख समझते हैं, मैं आपको बताऊं मेरे को सब पता है, ये उसकी पर्सनल आइडेंटिटी, वो अब यहाँ एरर हो रही है, वो जितना बता रहा है उतना वो है नहीं, जितना वो अपने आप को समझा रहा है या समझता है अपने आप को। जैसे हम लोग कितनी बार बोलते हैं, अरे तू क्या समझता है अपने आप, तेरी तेरी औकात क्या है, है? ऐसे बोलते हैं कि नहीं बोलते हैं, लड़ाई झगड़े में कहते मैं तेरा ये लगा करता हूँ। यहाँ पर्सनल आइडेंटिटी क्या होती है कि जैसे रसा मैं वहां गया, मेरे को किसी ने पूछा ही नहीं यार, भाई हम भी तो कुछ हैं, ये क्या हो तुम, तो पर्सनल आइडेंटिटी को लेके ही लोग डिप्रेशन में, आप सही कह रहे हैं डॉक्टर साहब कि आप डिप्रेशन में इस रूबरी को तो लगा सकते हैं, लेकिन पर्सनल आइडेंटिटी से ही डिप्रेशन क्रिएट होते हैं, क्योंकि पेशेंट को उतनी अहमियत नहीं मिलती, उसको उतना उसको पोजीशन नहीं मिलती, तो वो पर्सनल आइडेंटिटी उसकी खराब हो गई, उसको लगता है कि भाई मैं, मेरे को डॉक्टर साहब लगता था यार, मेरे को हमेशा ये लगा डॉक्टर साहब कि मैं भी कोई चीज हूँ, लेकिन डॉक्टर साहब मैं उसके ऑफिस में पहुंचा, उसने मेरे को कोई अहमियत ही नहीं दी, मैं तो यही समझता रहा आज तक कि मेरे को भी बहुत कुछ आता है, मेरे को भी बहुत कुछ ज्ञान है डॉक्टर साहब, हमें भी बहुत कुछ पता है। पर्सनल आइडेंटिटी होगी ना उसकी, एक अपनी आइडेंटिटी है उसकी, कि भी मैं आइडेंटिटी कार्ड लेके चलता, तो यहाँ पे एरर हो गई, उसको नहीं लगा, उसको पता नहीं था कि उसको, उसको समझ नहीं है इस बात की, और वो सोच रहा था कि उसको बहुत सारी बहुत समझ है इन चीजों की, तो यहाँ एरर खा गया बस। तो पेशेंट को एरर कहाँ हो गया, यहाँ मिस्टेक और रॉन्ग नहीं हुई, यहाँ बस वो आइडेंटिटी को, एरर को थोड़ा सा गलत कर गया, कि भाई डॉक्टर साहब मुझे अब समझ में आया कि भाई हम डॉक्टर नहीं है, मेरे को पहले ही था कि यार इसमें क्या है, तो सभी जानते हैं ये बातें, तो सभी कर लेते हैं, पढ़ना क्या मुश्किल है, लेकिन अब आया कि भाई नहीं, जिसकी स्टडी होती है वही काम करे तो अच्छा रहता है, भाई जिसका जो काम है वो वही करे तो भाता है, दूसरा अगर वो काम करे जो उसको नहीं आता तो गलती तो होगी, ये हम कहते हैं ना इस बात को, कि नहीं कहते आप, सो आप इसको वैसे भी लगा सकते हो कभी भी, पर्सनल एरर ऑफ आइडेंटिटी। तो अब यहां से हम लोग आगे चलते हैं मेडिसिन के ऊपर। अब देखिए जब हम मेडिसिन पे आएंगे, अब पेशेंट गलतियां कई करता है, लेकिन उसको कह देता है कि डॉक्टर साहब हाँ मैं ठीक नहीं हो रहा, मैं, अब जैसे मैंने आपको पहला एग्जांपल क्या दिया, अगर कोई पेशेंट ठीक नहीं हो रहा तो भाई वो ठीक क्यों नहीं हो रहा, अब वो ही कहेगा कि डॉक्टर साहब मेरे को लगता है कहीं मैं गलती कर रहा हूं, जो मेरा पहला जो स्टेप था लेक्चर शुरू करने का, आई स्टार्टेड माई लेक्चर विद द सेम पॉइंट कि भाई अगर वो पेशेंट ठीक नहीं हो रहा तो क्यों नहीं ठीक हो रहा, अब अगर पेशेंट इसका, इसकी जो जिम्मेवारी है वो अपने ऊपर ले लेता है कि डॉक्टर साहब मुझे लगता है कि गलती मेरी है, तो हम तो बच गए ना कम से कम, अब पेशेंट आपके पास 5 बार आया वो ठीक नहीं हुआ और वो आपसे कहता है कि डॉक्टर साहब 5 बार हो गया दवाई लेते लेते मैं ठीक नहीं हो रहा, आप डिप्रेशन में चले गए, आप किताबें खोले जा रहे हो, आपने सारे मेथड को डिस्कार्ड कर दिया, आप अपने ही किसी मेथड पे चले गए, सारी मोडेलिटीज छांट मारी, ठंडा बताओ गरम बताओ, जीभ दिखाओ नाक दिखाओ मुंह दिखाओ, आप उसमें घुस गए सबके सब, आपने सारा ब्लेम अपने ऊपर ले लिया, उसने तो कुछ कहा ही नहीं अभी तो। अब अगर पेशेंट 5 बार ठीक नहीं हुआ आपकी दवाई से तो भाई कहीं कोई गलती तो नहीं हो रही है क्या, पेशेंट क्या समझता है इस बात, अच्छा भाई तुम्हें लगता है कि तुम क्यों नहीं ठीक हुए 5 बार मैंने दवाई दी, अब अगर वो कहता है नहीं डॉक्टर मेरे को क्या पता मैं क्यों नहीं ठीक हुआ, मैं तो आता हूँ पैसे देता हूँ दवाई लेता हूँ चलो काम खत्म, ट्रैक बदल गया, अब आपके ऊपर ही गलती आ गई सारी की सारी। हाँ अगर ये पेशेंट कहता है डॉक्टर साहब मेरे को ऐसा लगता है कि कहीं डॉक्टर साहब मैं कुछ कर, कुछ ऐसी चीज हो रही है, या तो खाने में मुझे लग रहा है मैं खाना ठीक नहीं कर रहा, तो एरर ऑफ डाइट है, रूब्रिक है सैडनेस, एरर ऑफ डाइट भी है। अब एक पेशेंट कहता है कि डॉक्टर साहब मैं आपको सच बताऊं, वैसे ना आपने मेरे को कहा था कि प्रिकॉशन लेने के लिए कहा था आपने कुछ मेरे को कि भाई ये मत खा लेना, मीठा मत खा लेना, लेकिन डॉक्टर साहब सच बताऊं ना उससे ना मीठे के बगैर रहा नहीं जाता, आपने कहा तो सही कि भाई दवाई जो है वो हर 15 मिनट में खानी है, दवाई सुबह दोपहर शाम खानी है, मैं क्या होता है कभी कभी भूल जाता हूँ, अब मुझे ऐसा लगता है कि शायद ये मेरी इस गलती की वजह से मैं ठीक नहीं हो रहा, तो और एक पेशेंट ये कहता है कि डॉक्टर साहब ऐसा है कि मेरे से ना सबसे बड़ा मेरे को अब ये लग रहा पॉइंट कि सबसे बड़ी गलती तो मेरी ही है, इसका आपका डॉक्टर साहब कोई कसूर नहीं है, गलती मेरी ही है कि मुझे ऐसा लगता है कि मैं ठीक होना ही नहीं चाहता, मेरे को ऐसे लगता है कि शायद मैं ठीक ही नहीं होना चाहता, इसी फीलिंग में जा रहा हूँ,
तो देखिए पेशेंट के भी तो प्रॉब्लम है ना कि वो क्या सोचता है, हम पहले ही अपने ऊपर सारा कुछ कैसे ले लेंगे, तो पेशेंट से भी पूछ लेते हैं कि अभी वो क्यों नहीं होता। अब सपोज करो इसके अंदर हमारे पास आर्सेनिक है, आर्सेनिक एक पहली रेमेडी है जो हमारे पास है। अब मैं आपको आर्सेनिक नहीं पढ़ा रहा, पढ़ाना ये है कि भाई आर्सेनिक फास्टिडियस एक रूब्रिक है हमारे पास। अच्छा फास्टिडियस को हम लोग कैसे समझते हैं, कई बार पढ़ा चुके हैं, कई बार आप पढ़ चुके हो, 100 बार आप लगा चुके हो फास्टिडियस, लेकिन मेडिसिन बहुत सारी है। तो आर्सेनिक जो है वो बीमारी में फास्टिडियस क्यों हो जाता है, पहले क्या होता है, पहले तो कुछ भी हो सकता है, पल्सेटिला हो सकता है, कलकेरिया का जो भी उसकी पर्सनैलिटी है वहां होगा, लेकिन बीमारी उसको फास्टिडियस अगर बना देती है तो क्यों बना देती है, ऐसा क्या होता है फास्टिडियस के अंदर के इस रूब्रिक को समझने में हम क्या समझे, फास्टिडियस का मतलब क्या, सफाई करता रहता है, प्रॉब्लम क्या है उसकी फास्टिडियस होने, व्हाट इज द प्रॉब्लम बिहाइंड बीइंग फास्टिडियस, ये अच्छी चीज है कि बुरी चीज है, कोई इसको बताए। डॉक्टर निखिल, निखिल है हमारे साथ आज जुड़े हुए सूरत से, निखिल यस सर, आप बताओ भाई ये फास्टिडियस एक अच्छी चीज है कि बुरी चीज है, हम लेते ही क्यों है इसको, भी है तो है, इसमें बाहरी प्रॉब्लम क्या है। अगर एक पेशेंट, चलो आर्सेनिक हम शुरू करते हैं, पहले तो रॉन्ग ही हैज डन में लगाना आर्सेनिक को, तो लगेगा कैसे आर्सेनिक, उसने क्या गलती कर दी, ऐसी गलती करता क्या है, पेशेंट के मन में आ रहा है ना, आर्सेनिक के मन में आ रहा है कि उससे कोई गलती हो गई, वो प्रस्ताव आया उसको, उसने कोई गलती कर, अब हमें ये देखना है कि भी वो गलती कर कैसे देगा वो उसको। चलो हम पहले शुरू करते हैं फास्टिडियस से, जो हमें पता है, तो फास्टिडियस होना अच्छी बात है कि बुरी बात है, हम क्यों लेते हैं सूत्र, है तो है, एक आदमी सफाई करता तो अच्छी बात है, सफाई करता तो अच्छा है, अगर वो चाहता है उसे घर में सब चीजें एक जैसी पड़ी रहे ठीक रहे तो अच्छी बात है, तो बुरा क्या है। सर अगर आपका पैथोलॉजिकल कंसर्न हो जाए सफाई से, आप पूरा दिन सफाई के ही बारे में सोचते रहो तो फिर वो अच्छी बात नहीं है। नहीं वो तो फिर आप तो वहां ले गए ना फिर ओसीडी पे, हम ये नहीं कह रहे, हमारा कंसर्न है बेटा रूब्रिक समझ, हम रूब्रिक समझ, तो रूब्रिक में फास्टिडियस लगाना है तो भाई क्यों लगाना है, ऐसी क्या चीज है जो उसको फास्टिडियस बना देती है उसके दिमाग को, आर्सेनिक उसके अंदर आर्सेनिक घुस जाती है क्या, आर्सेनिक हम देते हैं तो आर्सेनिक खा गया था पहले, वो आर्सेनिक खा गया था कि वो फास्टिडियस हो गया, या उसके अंदर को आर्सेनिक जैसे दवाई के कोई ऐसे गुण आए जो हम आर्सेनिक देते हैं, तभी तो सिम्लिवम देंगे ना, उसके अंदर आर्सेनिक के कोई गुण आ जाते हैं बीमारी में, हम उसको देख के ही आर्सेनिक देते हैं कि उसके अंदर आर्सेनिक के गुण आ गए, इसका मतलब हम आर्सेनिक जब दे देंगे तो वो गुण चले जाएंगे उसके आर्सेनिक वाले, तो ठीक हो जाएगा, फिर वो आर्सेनिक नहीं रहेगा, तो बीमारी में वो उसके अंदर आर्सेनिक के गुण पैदा हो जाते हैं, जैसे कि फास्टिडियस पैदा हो जाता है। okay? अब होता क्या है कि आदमी रॉन्ग क्या हो रहा है कि वो ये सोच रहा है कि डॉक्टर साहब मेरी जो ये हरकतें हैं ना जब मैं कर रहा हूं, मैं खुद इससे दुखी हूं और दूसरों को भी दुखी कर रखा है मैंने, मैं परेशान हूं इससे और मेरे को लगता है ये ठीक नहीं है, ये जो मेरी थोड़ी ये जो नेचर है, मेरी जो ये नेचर बन गई है डॉक्टर साहब चीजें, अब पहले तो क्या था पढ़िए तो पढ़िए, मेरे को क्या जा रहा है, मैं तो ध्यान नहीं देता था, अब मेरे घर वाले भी कहते हैं भी तू बीमार है तू ठीक नहीं है, मुझे भी लग रहा है डॉक्टर साहब कहीं ना कहीं मैं इससे बीमार हो जाऊंगा और मैं ठीक नहीं हूं बस, अगर मैं ऐसा ही रहा और चीजें उठा के अब रात को नींद नहीं आ, अब सोना है तो भले बर्तन साफ कर लो भाई क्या जरूरत पड़ी है ना, अब पेशेंट ना रियलिटी में उसको लग रहा है वो गलत कर रहा है पर कंट्रोल नहीं है उसको अपने पे, हम दवाई क्यों देंगे उसके, उसको अपने पे कंट्रोल नहीं हो रहा, अब वो चीज जो वो पहले देखता था वो नहीं देख पा रहा, अगर वो चीज उसको वहां नहीं मिलती है, अब होता क्या है आर्सेनिक के साथ, सपोज करो वो बीमार हो गया, एक आदमी को आप बीमार समझो, पहले वो बीमार, बीमार होने में सबसे पहली चीजें क्या होती है कि आपका जो रूटीन है लाइफ का वो अफेक्टेड होना शुरू हो जाता है, चाहे वो कॉन्स्टिपेशन ही क्यों ना हो, आपको सुबह एक घंटा अगर टॉयलेट के लिए बैठना पड़ जाए तो आपका तो एक घंटा खराब हो गया ना जिंदगी का। अब आर्सेनिक के समझ में ये आता है कि भाई मैं जब बीमार होता हूँ या बीमार हूं तो मेरे को लग रहा है कि मैं वो चीजें उतनी फुर्ती से अब नहीं कर पाता, लेकिन मेरा मन तो करता है कि भी चीजें मैं करूं लेकिन कर तो नहीं पाता क्योंकि मेरे को एनर्जी लो हो गई है, मेरे को अब बीमारी भी है, तो मैं क्या करता हूँ अपनी चीजों को अपनी रेंज में रखता हूँ, कि जैसे अब मुझे पता है मैंने ये चीज यहाँ रखी, मैंने रसोई में नमक यहाँ रखा, मैंने चाबी यहाँ रखी, मैंने ये यहाँ रखा, तो मेरे को वो रेंज है, मेरी एक रेंज है, मैं उन चीजों को अपनी रेंज में रखता हूँ ताकि मुझे जब जरूरत पड़े तो मैं फट से उठा लूँ उसको, क्योंकि रसा इतनी एनर्जी नहीं होती मेरे पास, या मुझे जब मैं बीमार हो जाता हूँ तो उतनी चुस्ती नहीं होती, तो आर्सेनिक क्या चाहता है कि चीजों को वो अपनी रेंज में रखे,
ताकि उसको जरूरत पड़ने पे, अब जैसे वो उसके, अब कहते मेरे अगर हस्बैंड गए किचन में, उन्होंने नमक की जगह चीनी रख दी, चीनी की जगह आटा रख दिया, तो मैं तो सोच के यही गया हूं ना कि वहां पे नमक ही होगा, और जब मैंने उठाया तो चीनी है, तो मेरा टाइम वेस्ट हो गया ना उसके अंदर, मेरे में ताकत वैसे ही नहीं है, बीमारी में बीमार वैसे ही हूँ, टांगों में मेरे दर्द हो रहे हैं, तो मुझे लगता है कि फिर से किचन में जाके चाय बनानी, अपने चीज निकाली, चाय बनाई, काम खत्म किया। तो आर्सेनिक की प्रॉब्लम कहाँ आ जाती है फास्टिडियस की, दैट ही वांट्स द थिंग शुड बी इन ए प्रॉपर प्लेस, नॉट ऑर्डर, प्रॉपर प्लेस में चीजें अगर होंगी तो उसको लगता है कि वो रेस्ट कर सकता है, नहीं तो रेस्ट नहीं कर सकता फिर। अगर उसको चीज नहीं मिलेगी जहां, अब वो सोच के गया हुआ उसने घर में चीजें ऐसे रखना है, अब ये बीमारी की वजह से ऐसा हुआ है, ना कि वो फास्टिडियस ने उसको बीमार बनाया है, बीमार हुआ नेचर वही है पहले जैसी, पहले उसको फर्क, उसको देखो मैं ठीक हूं, जब मैं ठीक हूं तो चीजें कहीं भी पड़ी हो मैं ढूंढ लूंगा, चाहे 10 मिनट एक्स्ट्रा लग जाएंगे, लेकिन जब मैं बीमार हूं, मेरे में एनर्जी कम है, मेरा टाइम वेस्ट हो रहा है, तो मुझे फिर इरिटेशन होती है कि मेरा टाइम खराब हो रहा है, इससे अच्छा तो मैं, मुझे सामने रखी, मैं डॉक्टर साहब अब चाबी जो है ना मैं गाड़ी की वो अपने बिस्तर के पास रखता हूँ, पहले ये नहीं था, पहले कहीं भी पड़ी रहती थी, अब इसलिए करता हूँ कि वो जो रेंज है मुझे पता है कि यही होगी, मैं सुबह फटाफट उठाऊंगा और निकल जाऊंगा ऑफिस, क्योंकि मेरे को तकलीफ में हूँ, मैं बहुत ज्यादा मेरे को परेशानी होती है, तो परेशानी ने उसको ऐसा बना दिया, वो रूब्रिक चाहे फास्टिडियस इंग्लिश वर्ड बन गया, लेकिन उसको हम इंग्लिश वर्ड को समझे कैसे, उसकी साइकोलॉजी में कैसे समझे कि वो क्यों बन गया ऐसा। तो अब देखिए इसके अंदर क्या है, हुआ क्या उसके साथ, अब आर्सेनिक की सबसे अच्छी एक चीज है जो मैं आपको बताता हूं कि व्हाट इज द फास्टिडियसनेस ऑफ आर्सेनिक, द फास्टिडियसनेस ऑफ आर्सेनिक इज दैट एवरी थिंग शुड बी डन इन ए डिसेंट वे, उसको लगता है भी कोई भी चीज है जैसा अगर कायदे से है, आराम से बात करो, जो भी बात करनी है वो डिसेंट डिसेंट होनी चाहिए, साफ साफ को हम कैसे समझते हैं, आर्सेनिक का साफ रहना डिसेंट बात करने की तहजीब, इसलिए आर्सेनिक ना कभी भी देखिए वो अगर आर्सेनिक कभी डॉक्टर के पास आया है वो तू तड़ाक नहीं करेगा कभी, आर्सेनिक वो एक डिसेंसी मेंटेन करता है, उसको लगता है कि अगर आप कहीं जा रहे हो तो ये नहीं, और आर्सेनिक जो है वो फैशनेबल नहीं है बट डिसेंट कपड़े होने चाहिए, डिसेंट बात होनी चाहिए, एक डिसेंट, तो वो एक डिसेंसी मेंटेन करता है, मतलब वो चाहे अंदर से जितना भी रेस्टलेस हो बाहर वो अपनी रेस्टलेसनेस कभी दिखाता नहीं, बड़े आराम से बैठता है, तहजीब वाला इंसान है आर्सेनिक वाला। तो उसकी ये तहजीब को आप फास्टिडियस समझिए, सफाई को मत समझिए, वो कहता है कि भाई डॉक्टर साहब घर में रहने की ना एक तहजीब होती है, हमको सुअर नहीं है कि जहाँ जहाँ जो सामान पड़ा वैसे उठा के रखो, किसने कहीं रख दिया, किसी ने कहीं रख दिया, तो मेरे को जब बीमार, ये सब उसको बीमारी में आता है, बीमारी खत्म हुई तो तहजीब सब खत्म, फिर वो किसी और अगर मेडिसिन में घुस जाएगा, लेकिन बीमारी में उसकी तहजीब वो उसकी पहचान बन जाती है। तो अब रूब्रिक क्या है, जो एक्चुअल रूब्रिक है, रेस्ट कैन नॉट व्हेन थिंग्स आर नॉट इन प्रॉपर प्लेस, तो प्रॉपर होना चाहिए, ऑर्डर का नहीं, उसको लगता है कि भाई नहीं एक चीज जैसे कही जानी चाहिए वो उसको वैसे ही कही जानी चाहिए, इसका मतलब ये नहीं कि भी आप कुछ भी मन ग्रहण कहानी बना दो, जो चीज आप कह सकते हो, तो रेस्ट व्हेन थिंग्स आर नॉट इन प्रॉपर प्लेस। अब इसमें क्या हुआ, अब सपोज करो आर्सेनिक ने अपॉइंटमेंट लिया, इफ ही हैज एन अपॉइंटमेंट विद अ डॉक्टर ही विल डेफिनेटली ट्राई टू रीच एट द अपॉइंटेड टाइम, इट कॉज अ डिस्कम्फर्ट इन हिम इफ ही फील्स ही मे गेट लेट, अकॉर्डिंग टू हिम इट इज नॉट गुड थिंग्स टू डू सो, पहली बात है कि आपको लेट होना ही नहीं है, अब यहाँ जल्दबाजी नहीं है, उसको लगता भी ये ठीक नहीं, अगर आपने किसी का टाइम लिया है तो उसका टाइम खराब नहीं करना चाहिए डॉक्टर, मेरे को तो ये लगता है आपको टाइम पे पहुंचना चाहिए। इफ ही गेट्स लेट ही विल इमीडिएटली अपोलोजाइज टू द डॉक्टर फॉर द कमिंग लेट, इवन इफ इट इज ए मैटर ऑफ फ्यू सेकंड्स ही फील्स वेरी बैड अबाउट इट एज ए बैड मैनर। तो अब हम आर्सेनिक का फास्टिडियस कैसे समझेंगे, इज ए बैड मैनर्स, उसको लगता है कि कोई भी चीज आपने किसी ने खाया है उसने कटोरी जो है वो टेबल पर रख दी, जैसे बैड मैनर, ये यहाँ नहीं रखी, ये इसको जहाँ रखनी चाहिए वो वहां रखो, और ये कोई घर का माहौल नहीं है कि आप उठा के कोई भी चीज कहाँ रखो। तो मैं पेशेंट को, क्योंकि देखिए फास्टिडियस में बहुत सारी दवाइयां हैं, मुझे नहीं पता कि वो अगर पेशेंट ये कह दे सिंपल सा कि डॉक्टर साहब मैं चीजें ऐसे रखता हूँ, या मेरा जब मैं कोई देखता हूँ चीज नहीं है तो मैं मेरे को गुस्सा आता है, तो क्या हुआ गुस्सा आता है, लेकिन गुस्सा आता क्यों है, मतलब तुम्हारे अंदर फीलिंग क्या है,
तो उसको लगता है कि भी ये चीजें जो है, मैं सब अपने बच्चों को भी कहती हूँ भी ये बैड मैनर्स। He gets irritated upon himself for not reaching in time and feels that it is below his standard for reaching late. He won't ask the doctor to give him extra time. He can't forgive himself. अब गलती क्या है कि आर्सेनिक वाले के साथ आर्सेनिक सेल्फ टॉर्चर में पड़ा हुआ है, वो दूसरे को कभी नहीं कह सकता कि भाई, उसको लगता है कि गलती उसी की है, जैसे उसने बच्चों को नहीं सिखाया या उसने किसी को ये चीज और था, उसको पहले अमेंडमेंट मुझे करनी चाहिए थी, मुझे ये लगता है कि मैंने रॉन्ग ही हैज डन डन पास्ट में हुआ है, अभी कुछ गलती नहीं करी है, रॉन्ग ही हैज डन, वो हो चुकी है गलती ऑलरेडी और उसका भुगतान वो अब कर रहा है। तो अगर ये चीज उसने पहले की होती तो आज ये सब चीजें डॉक्टर साहब मेरी जिंदगी में सब ठीक ठाक हो गया होता, अब हो सकता है मैंने उस समय ध्यान नहीं दिया। ही बिलीव दैट वन शुड बी पनिश्ड एंड लर्न लेसन फॉर फ्यूचर। तो आर्सेनिक ये सोचता है कि जो भी चीज उसने गलत करी है उसकी जो पनिशमेंट है वो उसको मिलनी चाहिए, और वो सही है उसको पनिशमेंट मिल रही है। तो हमारे पास रूब्रिक है, इसमें देखिए एंगर मिस्टेक ओवर हिज में भी आर्सेनिक पड़ा हुआ है और डिसकंटेंटेड विद हिमसेल्फ। अब आर्सेनिक जो है अपने से खुश नहीं रहता कभी भी, वो हमेशा ही उसको रखता है कि कहीं ना कहीं वो कुछ चीज गलत करे जा रहा है और वो ठीक नहीं कर रहा है, ठीक चीजें ठीक नहीं है। एक चीज है आर्सेनिक के साथ, आर्सेनिक अगर 70% नेगेटिव है तो 30% पॉजिटिव भी है, लेकिन ज्यादातर वो नेगेटिव फेज में है, इसलिए वो नक्स वामिका से अलग है। नक्स वामिका वाला 10% नेगेटिव होता है और 90% वो पॉजिटिव ही रहता है, और लैकेसिस वाला 100% पॉजिटिव होता है, उसके अंदर नेगेटिविटी आती ही नहीं। तो जब आप पॉजिटिवनेस में भी जाओगे तब भी आपको ये बात का ध्यान रखना कि कौन कितना रहता है। रिप्रोचेस हिमसेल्फ और रिमोर्स। अच्छा, रिप्रोचेस हिमसेल्फ और रिमोर्स में क्या फर्क हो? आप अपने ये रूब्रिक लगाते हैं रिप्रोचेस हिमसेल्फ या रिमोर्स, कोई बताएगा व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन रिप्रोचेस हिमसेल्फ एंड रिपोर्ट रिमोर्स? किसने लगाया तो बताएं। हाँ बोलिए। रिप्रोचेस यानी कोसना खुद को। ओके। रिमोर्स का नहीं बोलता हूँ। ठीक। खुद को कोसते रहते हैं। ठीक है, और कोई बताए भाई रिप्रोच और रिमोर्स में क्या फर्क है, फर्क है या नहीं है? आप ऐसे रूब्रिक लगा पाते भी हैं या लगाते ही नहीं होंगे, बहुत सारी मेडिसिन है, चलो छोड़ो, कौन रिप्रोच लगाए, सीधा ब्लेम लगा दो, मिस्टेक लगा दो। अब रिप्रोच को लगाने की कोई लगा भी लेते होंगे, ऐसा नहीं है कि नहीं लगाते, पर ये ए ग्रेड रूब्रिक नहीं है, ये रूब्रिक बहुत नीचे के, मोडेलिटीज में भी नहीं आते। और सर रिमोर्स में जो पश्चाताप होता है कुछ चीजें करने के बाद, जैसे ही हैज डन रॉन्ग के बाद में जो पश्चाताप उसको आ रहा है, पछतावा आ रहा है, वो रिमोर्स हो गया, और उसके बाद बाद में वो खुद को कोस रहा है कि मैंने ये गलती कर ली। और कोई बताएगा इस बात को? वैसे आपने सही बोला है कुछ तो वर्ड के, जब आप किसी को अच्छा रिप्रोच करने की जरूरत भी क्या है, क्या जरूरत है आपको रिप्रोच करने की? आप रिप्रोच कर ही क्यों रहे हैं? गलती हो गई होगी, क्यों आदमी रिप्रोच करता ही क्यों है? इंडिविजुअलिटी होती है, कोई इंडिविजुअल्स रिप्रोच करते हैं, कोई उसको लांग के चले जाते। क्यों कर रहे हो बेटा पल्लवी, आप रिप्रोच करने की जरूरत ही क्या है? बच्चे को कर ली ठीक है भाई, आगे चलो चलाओ, आगे पढ़ो। भाई फीलिंग क्या है रिप्रोच के पीछे, फीलिंग क्या है, कहां से रिप्रोच फीलिंग आई, शुरुआत कहां से हुई रिप्रोच करने की? इमिडिएटली बीमार होते ही रिप्रोच आ गया उसके मन में, आधे घंटे के बाद आया, 6 घंटे के बाद आया, 6 महीने के बाद आया। पहले तो ये है कि आप जो भी कुछ चीज पेशेंट से सुनते हो, चलो पेशेंट ने कहा कि डॉक्टर साहब मैं आजकल अपने आप को कोस रहा हूं, तो ये फीलिंग शुरू कब से हुई? ये मैंने आपको फीलिंग मानो, ठीक है वर्ड को, भाई जो भी आपके मन में आ रही है ये बात कि ये चीज मैंने ठीक नहीं करी, ये मैंने डॉक्टर साहब गलत कर दिया, तो ये फीलिंग की जो भावना है शुरुआत कहां से? देखो अगर तो आप साइकिल मेथड वाक्य में ही कर रहे हो या तुक्के मार रहे हो तो वह कलर का
पहली बात है भाई, आपको कोई भी चीज पेशेंट ने, आपको पेशेंट ने कहा डॉक्टर साहब मुझे गुस्सा आ गया आज का, भाई बीमार कब से हो, 6 महीने से, गुस्सा कब से कह रहा है वो आज कर, तो भी पहले 5 महीने क्या था, गुस्सा नहीं आता था, नहीं डॉक्टर साहब पहले 5 महीने मुझे गुस्सा ही नहीं आया, तो भाई फिर अब गुस्सा आ क्यों रहा है, अब हम 5 महीने पीछे जाएं या आज से कहानी शुरू करें गुस्से वाली, तो गुस्सा ही क्यों आ रहा है उसको, आज वो रिप्रोच कर ही क्यों रहे हैं, रिमोर्स हो क्यों रही है उसको, प्रॉब्लम क्या है भाई, खुश रहे ना यार, बीमार हो गया तो पटाखे जलाना, रो क्यों रहे, बोलो कोई है जो समझ रहे मेरी बात को, समझ भी रहे हो कि नहीं, मैं क्या कह रहा हूं। देखिए जी बात है, आपको रिप्रोच तब शुरू होता है या तो आपके पैसे खर्च हो रहे हैं, या आप फैमिली वालों को ट्रबल में डाल रहे हैं, या आपकी वजह से किसी को नुकसान हो रहा है, आप रिप्रोच तब करते हैं अपने आप को, ऐसे नहीं हो रहा कि भाई देखिए, अब पेशेंट रिप्रोच कब से शुरू करने लगता है उसको, भाई डॉक्टर साहब मुझे ऐसा लगा कि भाई मेरी आधी कमाई तो मेरी इलाज में चली गई, अब मैं अपने आप को इसी बात को सारा दिन कोसता रहता हूँ बैठ के, अब रिप्रोच है ना उसके माइंड में हैवी हो गया, हावी हो गया, हावी सारा दिन बैठ के, भैया तुम यही करते रहते हो, अपने को कोसते ही रहते हो, हाँ डॉक्टर साहब बस सारा दिन मेरा दिमाग इसी में लगा रहता, यार काश मैंने यार ये चीज ना की होती तो मेरा इतना खर्चा ना, डॉक्टर साहब जब से मेरा खर्चा बढ़ गया ना दवाइयों की वजह से, अब ना तो मेरे से डॉक्टर साहब पढ़ाई नहीं होती, अब पढ़ाई नहीं होती तो मतलब जो भी नुकसान अब आपका बीमारी बीमार होने की वजह से हो रहा है और उसमें कहीं आपके कारण हैं, अब बीमार आप हो गए तो भैया इसमें क्या है, बीमार तो कोई भी हो सकता है, अब इसमें कोई लिख के तो आया नहीं कि भाई आप बीमार कल हो गए या परसों हो जाओगे, परसों हो जाओगे बीमार हो गए तो हो गए, इसमें आप इतना रिप्रोच करने की क्या जरूरत है, डॉक्टर साहब रिप्रोच तो करना पड़ता है ना, देखो मेरी वजह से मेरी फैमिली ट्रबल में आ गई है, अब आप ना रूबरी कुछ और लगाने शुरू कर दोगे, आप रिप्रोच तो भूल ही जाओगे, क्योंकि आप सोच रहे हो रिप्रोच हिमसेल्फ का मतलब वो अपने को कोस रहा है, तो भाई कोस क्यों रहा है एक इंसान अपने, वो तो पता कर लो, तो मेरा ये कहना है कि भाई आर्सेनिक क्यों रिप्रोच कर रहा है अपने आप, आर्सेनिक रिमोर्स में क्यों चला जाता है, क्या ऐसी वजह है कि जो उसको रिप्रोच करने में मजबूर कर दे, क्योंकि वो अपने जो ट्रबल में है साथ में दूसरों को भी ट्रबल में डाल रखा उसने अपनी सारे। अब आर्सेनिक उस समय जो है ना सबसे बड़ी प्रॉब्लम है आर्सेनिक के साथ, वो उस समय क्रूअल हो जाता है, बहुत ज्यादा क्रूअल हो जाता है आर्सेनिक, आर्सेनिक के अंदर क्रूअलिटी बहुत ज्यादा है, आर्सेनिक उस समय जो है दानव, मतलब दो चीजें गॉड नहीं रहता आर्सेनिक, वो एकदम दानव सा हो जाता है, एकदम से उसका जो है ना सारी चीजें जो है आर्सेनिक की सब अंदर से सब कुछ प्रॉपर कुछ नहीं रहती उसकी अपने, उसको अपने बस में ही नहीं होता, एकदम से इरिटेट होगा, ऐसे गालियां गलौज शुरू कर देगा देना का, फिर उसके बाद उसको थोड़ा सा रिप्रोच होता है कि भाई मैं ये क्या हरकत क्या करता हूं, मैं क्या हरकत करता हूं डॉक्टर साहब, तो कभी कभी मुझे और रिमोर्स होता है सैडनेस, डॉक्टर साहब मैं बहुत उदास होता हूँ, रिमोर्स फीलिंग आ जाती है मेरे अंदर कि मैं उदास होता हूँ कि यार मैंने क्या कर दिया, जब बच्चों की शक्ल देखता हूँ ना वैसे बहुत मुझे अपने पर बहुत पछता हुआ कि यार मैं क्या कर दिया, मैंने क्या कर दिया, मैंने जिंदगी खराब कर दी, आज मेरे बच्चे सड़क पे आ रहे हैं, आज मेरी फैमिली सड़क पे आ रही है, आर यू गेटिंग माय पॉइंट, मेरी पॉइंट समझ में आया आपको, क्या समझ आया, किसी को समझ आई मेरी बात, मैं क्या कहना चाहता हूं, अरुषि सर एक रिप्रोच में वो पूरा दिन सोचता रहता है कि आपको मेरी बात समझ में आई कि मैं क्या कहना चाहता हूँ, मैं ये कहना चाहता हूँ कि रिप्रोच के पीछे कारण होगा तो ही रिप्रोच करेगा, ऐसे थोड़ा रिप्रोच करना बैठ जाएगा, आपको वो कारण ढूंढना है, अगर पेशेंट कहता है कि डॉक्टर साहब आजकल मेरे को ना बहुत अपने पे बहुत गुस्सा आ रहा है, क्यों आता है, क्योंकि डॉक्टर साहब मैं ठीक नहीं हो रहा, तो इसमें गुस्सा आने की कौन सी मुसीबत है, गुस्सा आने की क्या बात है, डॉक्टर साहब देखो ना मैं इसकी वजह से क्या है, आप देखो मेरे को वेट करनी पड़ती है, मुझे हस्बैंड की वेट करनी पड़ती है, वो लेके आएंगे, मैं किसी पर डिपेंड हो गया, अब मैं कभी डिपेंड नहीं था किसी के ऊपर, अब मुझे ना सबसे मदद मांगनी पड़ती है, बैठना पड़ता है यार कोई मेरी दवाई ला दे, मैं ये करता था, गुस्सा आता मेरे को अपने ऊपर, आप समझ रहे हैं मेरी बात को, Yes, कि क्यों रिप्रोच कर रहा है वो, हैं डॉक्टर पल्लवी, यस सर ये यहाँ पहुंचना कारण इम्पोर्टेंट, यस ये पहुंचना है कि भाई क्यों हो रहा है, आप ना पेशेंट को न्यूट्रल करो क्या, अरे होता है ना कोई बीमार, अरे डॉक्टर साहब मैं अपनी बीमारी से परेशान नहीं हूँ, मैं उसकी वजह से रिप्रोच नहीं और कर रहा, मेरी प्रॉब्लम ये है कि अब मेरे को बेटे की वेट करनी पड़ती है, अभी शाम को आता फिर कहता डॉक्टर मैं थक गया, अब डॉक्टर साहब मैं अपने को कहता सारा मैं कहीं को बीमार हो गया, अब रिप्रोच करने का तरीका क्या है, सारा मैं बीमार क्यों हुआ, कोई देख रहा है मेरे को, ये हाथ देखा मेरा आपने, छाती पीटने वाला,
प्रोज ऐसे नहीं, रसा मेरे को ना रिप्रोच हो रही है मजा आ रहा है मेरे को तो, बहुत अच्छा लग रहा है रसा रिप्रोच करके। रसा आप भी करते हो रिप्रोच, है मजा, चलो खेलते हैं रिप्रोच रिप्रोच खेलते हैं रसा, है आप भी रिप्रोच करो, ऐसे ना बोल गया रिप्रोच। कोई जेस्चर होगा, कोई सर पे माथा पीटेगा, कोई छातियां पीट रहा होगा, सारा हाय यार क्या कर दिया, हाय राम सारा मैंने क्या कर दिया, भगवान उठा ले मेरे को भाई। करते हैं कि नहीं ऐसे बातें लोग, भाई वो क्या कर रहा है, भगवान उठा ले, रिप्रोच ही तो कर रहा है। अब रिप्रोच की कोई अलग से भाषा उठा के लाएगा क्या कहीं से? तो क्या है कि पेशेंट रिप्रोच कैसे करता है उससे पूछो, भाई तू तो कैसे रिप्रोच करता है। अब उसको समझ में नहीं आ रहा यार, कौन सा क्वेश्चन है, रिप्रोच कैसे करते हैं, उसको इंग्लिश ही नहीं आती। अब वाराणसी में इंग्लिश कहां से आएगी रिप्रोच की? अब पेशेंट कोस रहा है तो पूछो भाई कैसे कोस रहे हो, ऐसे छाती पीट पीट के कोस रहे हो, हाय भगवान मर जाऊं, उठा ले भाई मेरे को, उठा ले यार, काई को पैदा कर दिया, मैं पैदा ही क्यों हुआ सारा धरती पे, बोझ बन गया हूँ। ये तरह से कंडेम करना अपने को, रिप्रोच करना, रासा बस सारा दिन उदासी में बैठा रहता हूँ, उदास हो गया। अब मेरी कोई बात समझ में आई आपको? मीनिंग ऑफ द रूब्रिक इज नॉट इम्पॉर्टेंट देन द फीलिंग एंड द जेस्चर एंड हाउ द पेशेंट विल से। हम कितनी बार कह चुके हैं, आप पेशेंट के आव-भाव पूछो उसको, कैसे रिप्रोच करते हो भाई, भाई भगवान से माफी मांग रहे, रास्ता सारा दिन मंदिर में बैठा रहता हूँ, पत्थर टेकता रहता हूँ, भाई भगवान माफ कर दे यार, अब तो मेरे पाप को माफ कर दे, अब तो बख्श दे भाई, हो गई गलती यार, समझ रहे हो? अब रॉन्ग ही हैज डन में क्या होता है, रॉन्ग ही हैज डन के अंदर वो माफिया मांग रहा होता, नाक रगड़ रहा होता, मिस्टेक और एरर में नहीं कर रहा होता। पता नहीं कब सीखोगे भाई साहब ये सब बातें, आप लंबी पढ़ा पढ़ा के आधे हो गए। चलो जी, आप देखिए इसके अंदर क्यों मैंने आपको बताया कि रूब्रिक है सेल्फ टॉर्चर आर्सेनिक के अंदर, ठीक है, और है टॉर्मेंट हिमसेल्फ, ठीक है, ये दो रूब्रिक हैं जो आर्सेनिक को सूट बहुत करते हैं। यही इसकी जो उसकी फास्टिडियस की कहानी है, ये दो रूब्रिक के पीछे छुपी हुई है, सेल्फ टॉर्चर और टॉर्मेंट हिमसेल्फ, इसको जोड़ेंगे तो फास्टिडियस हो जाएगा। क्योंकि एक बीमार आदमी जिसके अंदर हिम्मत नहीं है, दर्दे हो रही है, वो फिर भी काम कर रहे हैं, वो फिर भी लगा हुआ कि चीजें प्रॉपर प्लेस में हो। अरे भैया तुम बीमार हो, घर वाले कहते हैं भैया इसको क्या कह के थक गए हैं, डॉक्टर साहब लेट जाओ, भाई लेटता ही नहीं है, पता नहीं इसको क्या परेशानी क्या है। अब उसको रिप्रोच और टॉर्मेंट यही हो रहा है कि भाई मैं बीमार ही क्यों आर्सेनिक वाला, तो क्योंकि उसको ये चीज आर्सेनिक वाले की क्या चीज है खास, एक लाइन में कोई बताएगा आर्सेनिक को, एक लाइन में सब कुछ एक लाइन में बता दो आर्सेनिक, अगर आपको पकड़नी है चरण सिंह तोमर बता सकते हो एक लाइन में आर्सेनिक, उसका फास्टिडियस क्या है? हाँ सर, आर्सेनिक के अंदर सर इमीडिएटली हैं सर आर्सेनिक आर्सेनिक जो पेशेंट्स है ना सर, वो हर चीज को इंपल्सिव में चाहता है, तुरंत प्रॉपर वे में चाहता है, उसका जो भी हो नहीं, उसको तुरंत ले। उसको फास्टिडियस बताओ, ये कहानी तो बचपन से हम सुनते हैं, आए कोई और बताओ, एक लाइन में बता दो फटाफट, टाइम। परफेक्टनेस सर, परफेक्टनेस एक लाइन में बताओ, मैंने लाइन पूछी है वर्ड नहीं। अच्छा, आर्सेनिक की फास्टिडियसनेस ये है, अब लिख लो सारे लिख लो, मैं आपको 20 साल से 10 साल से बता रहा हूं ना, तो डॉक्टर साहब मैं किसी पे बोझ बनता हूं और ना मैं किसी पे किसी का बोझ उठाना चाहता हूं, आर्सेनिक दोनों में रहता है, ना वो खुश है किसी का बोझ उठाकर, इसलिए वो केयर में नहीं पड़ा हुआ आर्सेनिक, एंग्जाइटी में पड़ा हुआ, ठीक है, एंग्जाइटी होती है लेकिन वो उसको लगता है सारा यार ये बीमार क्यों पड़ गया मेरे घर में, मेरी वाइफ है बीमार पड़ते, डॉक्टर साहब मेरे को नहीं अच्छा लगता बीमार क्यों पड़ गई, मैं उसको कहता हूँ ठीक है भाई या सही रहा करो यार, अच्छा खाना खाया करो, उसको आदत रहा था गोलगप्पे चार पकौड़ी खाने की, मैं कहता खाओ यार ढंग से ढंग की जगह पे आई खा लो कम से कम यार, बीमार तो नहीं पड़ोगे। ये है फास्टिडियसनेस आर्सेनिक का। अब जब वो आर्सेनिक बीमार पड़ जाता है तो वो पहले मदद नहीं लेता ना, वो घर में बताता है मैं बीमार पड़ा हूं, आर्सेनिक कभी भी घर में नहीं बताता वो बीमार है, ना वो बताना चाहता है उसको। आर्सेनिक वाले से अगर पूछोगे भी क्या हाल है तो वो कभी नहीं बताएगा मैं बीमार हूं, वो कहेगा मैं ठीक हूं,
मुझे कुछ नहीं है, क्योंकि वो नहीं चाहता कि कोई उसको किसी पे बोझ बने. वेल सेज ही इज व्हेन वेरी सिक आर्सेनिक, ये लगाइए किसी ने वेल सेज में है डॉक्टर चरण. यस यस लगाइए सर लगाइए वेल सेज में. हाँ सर लगाइए लगाइए सर, रूब्रिक लगाया रूब्रिक सर ये. हाँ लेकिन वो हमेशा लगाया करो आर्सेनिक. आर्सेनिक की जो पहली स्टेज होती है फास्टिडियस की, वो यही होती है कि वो वेल सेज में होता है. वेल सेज का मतलब क्या हुआ, वो चाहता है मैं किसी पे बोझ ना, डॉक्टर साहब मैं नहीं चाहता कि मेरी वजह से बच्चे छुट्टी ले. हर एक डॉक्टर साहब अपनी जिंदगी है, मेरी लैंग्वेज सुनना, ये लैंग्वेज आपने सुनी होगी डॉक्टर साहब, हर एक की अपनी जिंदगी होती है यार, सब सब अपने काम में बिजी, सबको अपने काम करने हैं. अब मैं लेट जाऊं बिस्तर के ऊपर, मुझे नहीं अच्छा लगता भी अब कोई उठा के मेरे को अभी काम वाम करे, सब मेरे लिए काम छोड़, और मैं भी नहीं छोड़ता किसी के लिए काम. ठीक है काम करना तो करना, अपने काम में ध्यान दो यार. ठीक है बीमार पड़ गए तो पड़ गए, ठीक है इसमें अब ज्यादा परेशान करने की जरूरत किसी को नहीं है. आर्सेनिक पहले परेशान नहीं करता किसी को, कभी नहीं करता. 50% पहली स्टेज के ऊपर जब तक बिल्कुल मुसीबत ही ना आ जाए, इससे पहले वो सेल्फ टॉर्चर में और अपने को टॉर्मेंट करता है, किसी का हेल्प नहीं लेता आर्सेनिक, समझे नहीं लेता, उसको नहीं जरूरत है, क्योंकि वो एंग्जाइटी में पड़ा हुआ दर के, उसको लगता नहीं यार दूसरों का भी टाइम खराब कर रहे डॉक्टर साहब अपने लिए. अब मैं आपके क्लिनिक में लेट आऊं डॉक्टर साहब, मुझे नहीं अच्छा लगता, आप भी तो बिजी रहते हो. अब पेशेंट आर्सेनिक का आपके क्लिनिक में बोल रहा है चीख चीख के मैं आर्सेनिक हूं, डॉक्टर साहब मैं लेट आया सॉरी, मुझे लेट नहीं आना चाहिए था. आप कह रहे कोई बात नहीं यार 10 मिनट की बात है, 5 मिनट तो हुए. नहीं डॉक्टर साहब 5 मिनट भी क्यों जी, व्हाई 5 मिनट्स, आई डोंट लाइक इट. ये आर्सेनिक का एक फंडे है, आर्सेनिक की लैंग्वेज है ये. अब आपके सामने बोल रहा, आप तो पहले सोचोगे जब तक ये फास्ट नहीं बोलेगा मैं आर्सेनिक नहीं समझता, जब तक ये धरती पे लेट के 10 बार ये नहीं बोलेगा डॉक्टर साहब को जल्दी से ठीक करो, तब तक मैं आर्सेनिक दूंगा ही नहीं, इसमें सारा वेल्स की ऐसी की तैसी मिल गई. तो आपको उस स्टेज पे जाने की जरूरत ही नहीं है कैरी डिजायर टू फास्ट की, वो तो पहले से ही उसको लग रहा है कि भाई. और कैरी डिजायर टू फास्ट भी इसलिए होना ना, वो बोझ ना बने किसी के ऊपर, दूसरों की चिंता अपनी नहीं, जल्दी ठीक होना उसको, उसको अपने की चिंता नहीं है, उसको दूसरों की चिंता है कि भाई घर वाले यार परेशान हो रहे हैं डॉक्टर साहब. तो वो आर्सेनिक वाला जल्दी ठीक होना ही क्यों चाहता है, ये भी तो पूछो पेशेंट से. वो जल्दी ठीक होके तूने कोई गोल्ड मेडल लेना है, कहीं तूने भागना है, अबे लेटा रहा है बिस्तर पे आराम कर यार, बड़ी मुश्किल से टाइम मिलता है बिस्तर पे लेटने का. लेट 5-7 दिन बीवी से सेवा करा, हस्बैंड से सेवा करा, सेवा करा ले अपने बेटे से, कई को जल्दी ठीक होगी, छोड़ रहने दे. तू कहती भाई डॉक्टर मेरे को अपनी प्रॉब्लम नहीं, मेरी प्रॉब्लम दूसरे दूसरे, मेरे को लगता है कि नहीं भाई मेरे वजह से सारा खानदान भरा बिखर गया. ये प्रॉपर उसको ये प्रॉपर प्लेस नहीं लगता, दिस इज ऑल्सो नॉट प्रॉपर कि भाई मेरी वजह से सारे घर वाले काम छोड़ के बैठते हैं, दिस इज ऑल्सो नॉट प्रॉपर. क्यों भाई किसी को समझ में आई मेरी आर्सेनिक निखिल? यस सर यस सर. कोई फर्क लगा निखिल आज आर्सेनिक समझने में? हाँ सर बिल्कुल. ये है कथा जो हम आपको 10 साल से बता रहे हैं और आप अभी कैरी फास्ट में ही बैठे हुए हैं. क्योंकि मेरे को ये आता है कि मैं पेशेंट से पहले ये समझना चाहता हूँ कि तू ठीक जल्दी हो गए, तूने भागना कहाँ है और क्यों हमारे पैसे मारे जा रहा है यार, 2-4 महीने तो ले ले आराम से ठीक होने में भी, ज्यादा तो कल तू ठीक हो जा, हमारे पैसे मर गए खाम खाम. तू आराम से ठीक हो, 3-4 महीने लगा, हमें पैसे दे दे. क्यों भाई चरण सिंह? और तुझे भी क्या जल्दी पड़ी है, तुझे भी क्या जल्दी पड़ी है आर्सेनिक लगाने की, तो आराम से दे दियो, तुझे बड़ी जल्दी पड़ी है, फटाफट उसको ठीक कर दो, फटाफट आर्सेनिक दे दो. वो फास्ट कह रहा है तो तुम तो स्लो चलो ना, तुम्हें जल्दी पड़ी किस बात की पड़ी, तुम भी फास्ट भागे जा रहे हो घोड़े की तरह, उसको आर्सेनिक दे दोगे वो ठीक हो जाएगा, 2 दिन बाद आएगा, नहीं तेरे पैसे मर गए. तो दे दो जब दे दियो आराम से दे दो, तुझे पता है तो वो आर्सेनिक, तुम्हें जल्दी क्या पड़ी, समझे. ये भी एक ट्रेड है, हाउ टू अंडरस्टैंड द पेशेंट. तो आप ये पूछो आर्सेनिक से, अगर मैं तेरे को दवाई दूं और जल्दी ठीक नहीं हुआ तो तू क्या कर लेगा, क्या करेगा, छोड़ देगा, भाग जाएगा, डॉक्टर बदल देगा, करेगा क्या. मतलब पेशेंट कहता है तुम दे दोगे, नहीं दे सकता ना मैं, मुझे क्या पता तुम कल ठीक होगे, परसों ठीक होगे, कब ठीक होगे, मुझे क्या पता. तो आप क्या कर रहे हो, यू आर चेजिंग द पेशेंट अननेसेसरली, जरूरत ही नहीं है. उसको पूछो भाई जल्दी ठीक होगे, करेगा क्या. तो वो अब आपको जवाब देगा कि मेरे कारण चीजें बिखर गई हैं, घर मेरा घर ही बिखर गया डॉक्टर साहब, तो प्रॉपर प्लेस घर ही नहीं है. अब
चलो अब मेरे को लगता है आपको समझ में आई होगी कोई कितना खोलना पड़ता है मेरे को एक आर्सेनिक समझाने के लिए भी जो कम से कम 100 बार आप जानते हो 1000 बार लगा चुके हो ठीक है ना। ये होता है पढ़ने का तरीका, पढ़ लो तो थोड़ा सा एक चीज आइडिया और आ जाता है। अब वो क्या करता है, ही एक्सपेक्ट दिस फ्रॉम अदर आल्सो। अब प्रॉब्लम आर्सेनिक की ये नहीं है कि चलो फास्टिडियस आप हो, हस्बैंड नहीं है, बच्चा नहीं है, बीवी नहीं, कोई भी नहीं है, सारे लोग फास्टिडियस थोड़ी ना, सब लोग आर्सेनिक थोड़ी ना बैठे हुए हैं वहां पर। अब प्रॉब्लम ये है कि वो सोचता है कि दूसरे भी वैसे ही करें जैसे वो कर रहा है। डॉक्टर साहब अभी तुम तो प्रॉपर, तुम प्रॉपर रहना चाहते हो तो तुम्हारी प्रॉब्लम है, दूसरे नहीं रहना चाहते छोड़ दे यार। नहीं डॉक्टर साहब मैं नहीं छोड़ रहा, मुझे लगता नहीं, मैं जो कह रहा हूँ दूसरे भी करें। सो ही टेक्स केयर एंड टॉक ऑफ सोशल एंड मोरल वैल्यूज, ही कॉन्ट टॉलरेट एनी सॉर्ट ऑफ मेस अराउंड, ही वॉन्ट फॉरगिव हिज क्लोज फ्रेंड फॉर दिस रीजन एंड टेल देम वेरी फ्रेंकली दैट ही वॉन्ट एंटरटेन देम as they have not adhered. It is very difficult to be a friend of arsenic. Arsenic से दोस्ती करना बहुत मुश्किल काम है भाई, उसके दोस्त बनना, क्योंकि वो दोस्तों को बहुत जल्दी offend कर देता है। और arsenic जो है ना एक बड़ा typical मतलब वो दोस्ती चाहता है वो, पर उसको लगता है यार अब किसी दोस्त ने कुछ टेढ़ा सा मजाक कर दिया, अब arsenic वो जो है वो एकदम से कुछ बोल देगा उसको बहुत जल्दी। आर्सेनिक जो है दूसरों को बहुत जल्दी ऑफेंड कर देता है और ये उसको और पछतावा होता है, रॉन्ग होता है कि यार मैंने यार अपने दोस्त को ना गलत कह दे रहा था। ये भी एक रॉन्ग ही है इसका, रॉन्ग ही है देन आर्सेनिक का ये है कि ही हैज ऑफेंडेड फ्रेंड, और ये बहुत ज्यादा होता है। वो आर्सेनिक जो है इतनी जल्दी बर्दाश्त नहीं कर पाता चीजों को और बहुत गलतियां कर जाता है इस मामले, दोस्ती निभाने में बहुत मुश्किल है उसको। अब हमारे पास आता है ओरम। अब ओरम की गलती क्या है कि सबसे पहली चीज ओरम के मन में क्या है, डेल्यूजन डूइंग नथिंग राइट, या वो कोई चीज ठीक करता ही नहीं तो वो गलती हुआ, वो तो है ही गलत, शुरू से ऊपर से लेकर नीचे तक ही गलत है। और अब इसमें हमारे पास आर्सेनिक नहीं है तो ओरम है। अब साइकियो जो ओरम की साइकोलॉजिकल क्या है दिमाग में कि वो एक स्ट्रॉन्ग सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी रखता है, और आर्सेनिक जो है उसको अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी बहुत ज्यादा लगती है, उसको लगता है कि नहीं यार मैं ये मेरी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी थी कि मुझे ठीक रहना चाहिए था डॉक्टर साहब, और मैं जब बीमार पड़ा तो ये अब मैं रिस्पॉन्सिबिलिटी निभा नहीं पा रहा, वो हो गई आर्सेनिक की स्टेट। अब यहाँ पे प्रॉब्लम है आरम को कि वो दिमाग में उसको एकदम से बीमार होते ही उसको सारी चीजें जो है उसको लगता है कि भाई मेरे को बहुत सारी काम करने, मेरे तो बहुत सारे जॉब थे, अब सारे जॉब कैसे करूंगा। अब उसको ये लगता है कि वो कोई भी चीज ठीक नहीं करता, ठीक है। अब उसके दिमाग में यही रहता है कि उसकी जो लेट, अब पहले तो उसको लगता है कि वो गलत करता सब, अब बाद में क्या होता है यानी रियलाइजेज है जॉब इज टू डिमांडिंग एंड इज नॉट, अब बीमार हो गया एक आराम वाला बीमार पड़ के बिस्तर पड़े, कोई भी उसको बीमारी हो गई, बुखार हो गया, खांसी हो गई, तकलीफ हो गई, कुछ भी हो गई, तो अब बात है कि बुखार में आराम कैसे आएगा। आप लोग सोचते भी आराम तो एक क्रॉनिक, एक बड़ी ही एक टिपिकल क्रॉनिक डिजीज के लिए आरंभ होगी, एक आरंभ का पेशेंट बुखार में कैसे देख सकते हो आप। तो भाई बात है कि जब आप बीमार पड़े तो आपके दिमाग में तो सीधी सी आ गई कि भाई आप बीमार पड़ के भी काम नहीं छोड़ रहे, आपने अभी भी काम जो है, अगर कोई काम कह रहा है आपको जुकाम, एक दिन बिस्तर पर पड़े हो गए फिर भी आप अपने घर के कामों को ध्यान देने की कोशिश कर रहे हो, चाहे आपकी हिम्मत है या आपसे डिमांडिंग ज्यादा हो रही तब भी आप उसको हैंडल करने की कोशिश कर रहे हो, और आपको लगता है कि वो काम हो नहीं रहा आपसे फिर भी आप कर रहे हो उसको, लेटे लेटे ही, चाहे कोई फोन पे किसी ने कह दिया अरे भाई ये काम कर देना, और आप आपको बहुत तकलीफ हो रही है, बुखार है बहुत तेज है, तो आपने कहा हाँ चलो मैं कर दूंगा किसी तरीके से, लेकिन आप कर तो नहीं पा रहे क्योंकि आप बीमार हो। अब तब उसको लगता है कि अब वो सक्सीड नहीं होगा और लोग उसको क्रिटिसाइज करेंगे उसके हालात के, क्योंकि उसने काम क्यों ले लिया। अब वो इंट्रोस्पेक्ट करता है अबाउट द सिचुएशन, ही थिंक्स दैट ही हैज डन रॉन्ग टू एक्सेप्ट द जॉब, he feels hopeless about his condition. तो ओरम के पास कौन सी ऐसी चीज है जो रूब्रिक हम लगाएंगे ओरम का? अच्छा आप ये वाला रूब्रिक लगाते हो इंट्रोस्पेक्शन, और कितनी बार लगाते हो और इंट्रोस्पेक्शन? कोई बताएगा? हाँ जी, ये इंट्रोस्पेक्शन रूब्रिक कैसे लगता है और किसने लगाया? किसने भी लगाया मुझे पढ़ा दो थोड़ा सा।
भी देखें भी कौन पढ़ा रहा है। डॉक्टर दिनेश कुमार आप भी बहुत पढ़ते हो, ये भी मेरे को बहुत कुछ भेजते हैं डॉक्टर दिनेश कुमार, इज ए साइलेंट रीडर एंड तो अच्छे हैं ये। डॉक्टर दिनेश कुमार हो आप या जासमीन? हाँ सर हूँ। हाँ बताओ भी, इंट्रोस्पेक्शन लगाया आप, लगाते हो गया आपको तो लगता है। हाँ, अच्छा कैसे लगाते हो इंट्रोस्पेक्शन आप? इंट्रोस्पेक्शन में ये होता है सर कि आदमी वहाँ पेशेंट जो होता है वो कुछ भी होने पर या बीमार होने पर वो अपने सराउंडिंग्स को चेक करना शुरू कर देता है। अच्छा और कुछ चीज? और ये होता है कि वो हाँ पेशेंट जो है वो अपने पास्ट में जा करके कैलकुलेट करना शुरू करता है। अच्छी बात है। और कोई आत्म मंथन करना। अच्छा डायना, डायना कहाँ है? देखो भाई डायना दिखो कहाँ वो, वेयर इज डायना? डायना कहाँ पे हो, खोलो ये फोटो, खोलो कहाँ हो। हाँ डायना बोलो, इंट्रोस्पेक्ट करती हो तुम करती हो कभी इंट्रोस्पेक्ट? मैं तो बहुत कम करती हूँ, लेकिन जब पेशेंट बोलते हैं कि ये कुछ जैसे स्किन इरप्शन है तो क्या किया मैंने, ये खाना खाया कैसे हो गया, कौन सी चीज है, मैंने ये बंद करके देखा वो करके देखा कि इससे तो नहीं हो रहा, वो चीज से तो नहीं हो रहा, तो वो अपने अंदर सोचता है कि ये कैसे हुआ, अंदर जाग के देखता है कि क्या क्या चीजें है तो उससे ये रिजल्ट हुआ है। अच्छा ठीक है, आप आसपास कोई और बताएगा थोड़ा सा और क्लियर कट कोई है जिसको समझ में आया इंट्रोस्पेक्ट, क्योंकि आप बोलोगे तो आपको आ जाएगा, मैं बोलूंगा तो आप भूल जाओगे, आप खुद करोगे। तो इंट्रोस्पेक्ट करना ये होता है कि पहले सब जब मेरे को अपनी गलती का एहसास होता है या मैंने कुछ किया तो मुझे सबसे पहले ये लगता है कि भाई इसके पीछे कारण क्या है। तो इंट्रोस्पेक्शन का होता है कि पहले कारण जान कि वही तो गलती हुई कहां, तो मैं बैठ के पहले सोचता हूं कि क्या मेरे से कहां चूक। तो इंट्रोस्पेक्ट करना है चूक के ऊपर, गलती के ऊपर आप बैठ के ये सोच रहे हो कि भाई हुई है तो हुआ कैसे। तो पहले तो मैं इंट्रोस्पेक्ट करता हूं कि फिर मुझे लगता है कभी तो मैं कहता हूं कि मैं जस्टिफाई कर देता हूं अपने आप को कि भी ठीक ही हुआ होगा, फिर मुझे लगता है नहीं यार नहीं ये ठीक नहीं, मुझे लगता है नहीं कहीं कुछ शायद मेरे से ही कुछ। तो पेशेंट जो है इंट्रोस्पेक्शन में अपने को ही जस्टिफाई भी करता है और अपने आप को जस्टिफाई नहीं भी करता, तो ये दो दो पैरेलल लाइन में वो चलता है। कभी तो होता है कि ठीक है इंट्रोस्पेक्ट करता हूँ बैठ के, मतलब सोचना कि गलती कहाँ या क्या हुआ, तो मुझे फिर इंट्रोस्पेक्शन में कभी हाँ तो कभी ना का जवाब नहीं मिल पाता उसमें। तो वो बैठ के जो है वो एक तरह से किसी ने अभी लिखा था आत्म मंथन कर, दैट कुड बी ए पार्ट ऑफ इंट्रोस्पेक्शन। तो इंट्रोस्पेक्ट कौन करते हैं, काफी लोग करते हैं इंट्रोस्पेक्शन पेशेंट, अब सारी रिपर्टरी तो नहीं करती है, 53 लोग हैं ज्यादातर जो हम लोग देखते हैं कि वो इंट्रोस्पेक्शन में चले जाते हैं, क्योंकि जहां उनको गलती का एहसास होता है रॉन्ग का, तो रॉन्ग अगर हो भी गया तो इंट्रोस्पेक्ट तो करता है कि रॉन्ग हुआ तो हुआ क्यों, इसमें मेरी कितनी गलती थी और दूसरे की कितनी गलती थी, कि कहीं सारी गलती का कारण मैं हूं या कोई और भी हो सकता है, क्या कारण हो सकता है। सो अब क्या होता है कि पेशेंट जो ऑरम का है वो इंट्रोस्पेक्ट क्या कर रहा है कि वो सक्सीड क्यों नहीं हुआ, अगर वो राइट तो वो बैठ के पहले तो उसको लगता है कि वो ठीक नहीं है, फिर उसको लगता है क्यों नहीं ठीक है, चीजें गलत कहाँ हो जाती है मेरे से। तो अब ये उसको पहली गलती ये है कि डॉक्टर साहब फिर मैं हर चीज को ना ले लेता हूँ कि हाँ भाई ये भी कर लूंगा मैं, वो भी कर लूंगा मैं, सारे काम कर लूंगा। अब क्या होता है कि मेरे से हो तो पाते नहीं सारे काम, ले मैं सारा लेता हूं और उसमें मेरी गलती कर जाता हूं। अब गलती जब आप करते हो तो आपको सबसे पहले भुगतना पड़ता है क्रिटिसिज्म दूसरों। अब यहां बैठ के वो सोचता है कि ही हैज डन रॉन्ग टू एक्सेप्ट द जॉब एंड ही फील्स होपलेस अबाउट हिज कंडीशन, ही थिंक्स दैट। अब पहली बात तो ये लग रहा है कि उसको लगता है कि भाई मैं करता ही गलत, ही थिंक्स दैट ही हैज डन रॉन्ग टू एक्सेप्ट द जॉब,
he feels hopeless. But the situation outside is not as intense as he sees to be. Here the thinking of arsenic is different. If arsenic takes the responsibility, then only one thing comes to his mind is to complete it. Rest cannot. और आरम का क्या है? Is he dishonors himself? और पहले मैंने आपको बताया आर्सेनिक क्या है, वो आर्सेनिक के अंदर क्या रहता है, अपनी एक उसकी एक अपनी डिग्निटी है, वो उसको मेंटेन करता है. आर्सेनिक अपने को टॉर्चर करेगा और आरम क्या करता है, अपने को कंडेम करता है, डिसऑनर करता है कि नहीं भैया मैं ही हूं गलत, मेरा ही सब गलती होता मेरी ही है. अब देखिए घर में लड़ाई हुई दो जनों में लड़ाई हुई और एक आम बात पे लड़ाई हो गई और उसमें आरम है घर, तो आरम क्या करेगा, पहले सरेंडर करता है, हाँ भैया मैं ही गलत कर, मैं हूं ही गलत, सारी जगह मेरी ही तो गलती होती है, मैं तो कभी ठीक करता ही नहीं ना. अब यहाँ आरम से अभी किसी को कह ही नहीं रहा. अब क्या होता है, जो घर वाले हैं, भैया हमने तेरे को कब कहा तेरी गलती हुई, हम तो ये कह रहे हैं कि तू उसको ऐसे भी कर सकता, नहीं भैया हम तो कभी ठीक कर सकते ही ना, हम तो करते ही सारे गलत, मैं तो हूं ही गलत, मैंने कब ठीक किया, अब मैं बीमार हुआ भैया मेरी गलती है, मैं मान रहा हूं ना मेरी गलती है. तो इमीडिएटली औरम क्या करता है, अपनी गलती को एकदम से, चाहे हो या ना हो, वो अपने को डिसऑनर कर देगा पहले कि हाँ सब मेरी वजह से गलत, तो रॉन्ग ही हैज डन. अब रॉन्ग, अब देखिए डिलूजन रॉन्ग ही हैज डन औरम में क्या है, वो गलत नहीं है या उसने गलत नहीं भी किया तब भी वो अपने को गलत मान रहा है, ये एक औरम का रॉन्ग है. इट मींस उसने गलती नहीं की होती भाई उतनी, जितना कि वो दिल पे लगा लेता गलती कि हाँ भाई मेरे से हो गई. अब सपोज करो किसी ने, डॉक्टर ने किसी को ट्रीट किया, उसमें उसकी कोई गलती नहीं, वो कह भी रहा कि डॉक्टर साहब मेरे को लगता मेरी कोई गलती नहीं थी, या मैंने काम पे गया मेरे काम पे कोई गलती नहीं थी, मैं अपनी तरफ से काम बड़ी ईमानदारी से किया, मेरे को बॉस ने कहा भी ये काम कर दो, मैंने करा, अब मेरे को समझ थी नहीं कि वो काम करना कैसे है, फिर भी मैंने काम ले लिया. अब देखिए मैं आरम की स्टोरी सुना रहा हूँ, आरम की गलतियां कहाँ से शुरू, आरम को समझ नहीं, वो एक ऑफिस में एक फैक्ट्री में काम कर, उसका एक फ्रेंड ने बोला कि मेरे को छुट्टी चाहिए तो मेरा काम कर दोगे. अब औरम एक काम पहले से कर रहा था, उसने फ्रेंड का काम ले लिया जो उसको उतना स्किलफुल नहीं था, फिर भी उसने कहा चलो मैं कर दूँ. अब उसने किया वो काम गलत बैठ गया, जो वो काम उसने अपना करना था वो पूरा नहीं हुआ, अब फंस गया वो बीच में. तो अब उसको कोई कहेगा भी तूने वो काम लिया ही क्यों, जब तेरे को पहले अपना काम करता तो दूसरे का करना था, तेरे को तुझे दूसरे का काम पहले करने की क्या जरूरत थी, पहले अपना काम करो, दूसरे का टाइम बचता तो कर लेते. तो अब यहाँ पे क्या है, मोरलिटी बीच में आ जाती है इसकी, उसको मोरल में उसने कह दिया मैंने अपने फ्रेंड को हाँ कर दी थी भाई, अब मैंने हाँ कर दी तो वैसे भी ना नहीं की मेरे से, तो औरम ना नहीं कर पाता, मुसीबत औरम की यही एक वर्ड है, औरम ना नहीं कर पाता. अगर पेशेंट आपको ये बोलता है सर मेरी सबसे बड़ी मुसीबत है मैं ना नहीं कर पाता किसी को, और उसकी वजह से ही सारी गलतियां होती हैं और फिर मेरे को पछतावा होता है कि हाँ मैं ही गलत, तो औरम गलत होता नहीं है बट गलत हो जाता है उससे. And due to this, he loses the control on himself and feels that he did not handle his job well and takes the moral. So, Aurum le leta responsibility apne upar hi. Haan bhai, mere ko aisa nahi karna. Ab Aurum ke andar dusri cheez kya chal rahi hoti hai? Chalo, galti to ho gayi. Ek to humne aapko samjha diya introspection. Ab dusri cheez kya hai Aurum ke andar, jo Aurum ko galti aur pashtava introspect karne ke baad aati hai, wo ye aati hai usko ki ab wo baith ke soch kya raha hai. वो सोच ये रहा है कि भाई गलती मेरे से होती ही क्यों, फिर वो ये सोचता है कि भाई गलती तो डॉक्टर मेरे को, फिर ये लगता है कि गलती सभी से ही हो जाती है. अब मेरे को ये लगता है कि अगर मैंने, चलो मेरे फ्रेंड ने कहा कि तुम मेरी जगह बैठ जाओगे काम करने, तो मैं बैठ गया, तो मुझे लगता है इसमें मैंने गलती क्या किया, फिर मुझे लगता है नहीं यार मुझे ऐसा नहीं भी करना चाहिए था, तो कभी मुझे लगता है कि मैंने गलत ऐसा करके गलती भी क्या करी, फिर मुझे लगता है कि नहीं मैंने गलती की ही है. तो आरम इतना रॉन्ग है नहीं जितना वो समझता है अपने आप को, तो इसलिए डिल्यूजन रॉन्ग ही हैज डन में आरम सबसे ज्यादा गलती ना करने वाला गलत इंसान अपने को ही कंडेम करना शुरू कर, सबसे ज्यादा कंडेम वो अपने को ही करता है और वो एंटागोनिज्म में चला. तो इंट्रोस्पेक्शन के बाद जो रूबरिक आरम को उठाता है वो है एंटागोनिज्म, दो फाड़ में वो फट जाता है कि वो करा उसने. अब रूबरिक क्या है आरम के, डिल्यूजन He does everything. Delusion succeed cannot. He does everything wrong. अब उसने पहले ही मान लिया मैं गलत हूं और delusion is unfit for this world. क्योंकि वो succeed नहीं हो सकता.
तो आरंभ की सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या आती है, आरंभ का जो पेशेंट आता है वो चाहे बीमारी की वजह से भी आता है, एक चीज आरंभ के अंदर पाई जाती है कि ये लोग, जैसे आप पूछो कि कोई काम करते हो, नहीं डॉक्टर साहब मैं खाली बैठा हूं आजकल। अच्छा खाली क्यों बैठे हो डॉक्टर साहब, जहां भी मैंने काम किया वो सारा नुकसान में किया, तो फिर दोबारा क्यों नहीं काम किया, नुकसान तो होता रहता है डॉक्टर साहब, आप हिम्मत ही नहीं पड़ती। अब क्या है, इतना लोग जब भी मैं अगर कोई काम करना भी चाहता हूं तो मेरे घर वाले क्रिटिसाइज करते हैं कि भैया तू फिर गलत कर देगा। अब डॉक्टर साहब मेरे को तो यही पता है कि मैंने गलत तो करना ही है, इस चक्कर में आरंभ जो है काम ही शुरू नहीं करता, क्योंकि उसके अंदर ये आ गया कि सक्सीड नेवर। तो अब ये जो पेशेंट आ सकते हैं आर्सेनिक के आरंभ के आपके पास, चाहे फिजिकल प्रॉब्लम हो या मेंटल प्रॉब्लम, इनकी प्रॉब्लम ये रह सकती है कि ये काम नहीं कर। तो ज्यादातर अगर वो आदमी अनएम्प्लॉयमेंट हो सकती है उसको, लेकिन एक आदमी के पास वो कहता है मेरे पास स्किल ही नहीं है, मैं डॉक्टर साहब इतना पढ़ा लिखा नहीं, तो मेरे से गलती बहुत हो जाती है। अब मैंने जहां भी काम किया मैं ना चाहते हुए मेरे से गलती हो जाती है, अब मेरे में इतनी हिम्मत ही नहीं हो रही कि मैं कहीं जाके काम करूं, और एक तो मेरे को ऐसा लगता है कि डॉक्टर साहब मैं शायद यहाँ के लिए बना ही नहीं, अनफिट फॉर द वर्ल्ड, मैं नहीं रहता जा सकता इस संसार। इसलिए अब इसमें क्या है, कंटेम्पचुअस ऑफ सेल्फ, ये बहुत स्ट्रांग रूब्रिक है ऑरम का। अब ऑरम के स्ट्रांग रूब्रिक आप देख लीजिए, कंटेम्पचुअस ऑफ सेल्फ, सक्सीड नेवर, डेल्यूजन सक्सीड कैन नॉट, सक्सीड कैन नॉट, अनफिट फॉर द वर्ल्ड, ये सारे रूब्रिक ऑरम को ही आपको लगाने। डेल्यूजन निगलेक्ट इज हिज ड्यूटी ही हैज, क्योंकि उसने ध्यान नहीं दिया अपनी ड्यूटी को छोड़ के वो दूसरे के पास चला गया काम करने, उसको ऐसा नहीं करना चाहिए था। इंट्रोस्पेक्शन, एंटागोनिज्म विद हरसेल्फ, तो ये सारे रूब्रिक आपको ऑरम के अंदर मिल जाएंगे। अब अगली है मेडिसिन हमारे पास ऑरम आर्स, ये मैंने बहुत कम लगाई है क्योंकि इतनी ज्यादा पेपर मेरे को इसकी पहले समझ भी नहीं थी और इतना पेशेंट भी नहीं लगते इसके, और हम तो देखते रहते हैं भी कभी कोई, चलो पढ़ाई तो की हुई है, कि ऑरम आर्स का जो मेजर एक रूब्रिक होगा, जैसे किसी ने लगाई है ऑरम आर्स, वैसे तो बहुत कम लगी है, ज्यादा मैंने लगाई नहीं, पूरे टाइम में 5-7 लोगों को ही लगा पाया, ठीक ही है। किसी ने ऑरम आर्स दी, किसी ने आप में से, निखिल नहीं सर, बहुत ज्यादा नहीं, वो आपसे ही सीखे थे ना, वो हाउस होल्ड वाली बस, जो हाँ बस वहीं पे अटके हैं सब, और कुछ बहुत ज्यादा आया नहीं, ऐसा कोई पेशेंट आया नहीं जिसने कहा हो कि भाई इस तरह से। आजकल की दुनिया में बहुत है, आजकल की दुनिया में ऑरम आर्स ज्यादा है, मैं आपको बताऊं ये दुनिया बदल गई है, ऑरम आर्स पहले नहीं था, अब जो मॉडर्न लाइफ में आपको लोग मिलेंगे, खासकर मैं ये नहीं कह सकता कि मैन या वुमेन को जेंडर नहीं है, पर आजकल की लाइफ में वुमेन जो है, जो हाउस में वर्क ओरिएंटेड लोग हैं ज्यादातर, या जिनको एम्बिशन है, इनके ऑरम आर्स को ना एक एम्बिशन की बड़ी प्रॉब्लम, उनके एम्बिशन जो होते हैं वो अचीव नहीं हो पाते, आप थोड़ा ध्यान देना इसको, खासकर ऐसे लोगों में जिनमें कि एम्बिशन बहुत ज्यादा है, तो हो सकता है आपका ध्यान कहीं और चला जाए, पेशेंट शायद ऑरम आर्स का आए भी लेकिन हमारा ध्यान कहीं और एम्बिशन में, लाइकोपोडियम में चला गया या कहीं और घुस गया, एम्बिशन लगा रहा है पेशेंट, बहुत ज्यादा काम में लगा हुआ है या पैसा कमाना है, तो हो सकता है कि हमारा दिमाग कहीं और चला जाता। तो इन रेमेडी को पढ़ने का तरीका क्या है कि आपको रोज ये दिमाग में मेडिसिन पढ़नी पड़ेगी रोज। अब आपने 5 साल पहले पढ़ी, उस समय एक आध केस निकला, फिर भूल गए, फिर खत्म हो गई कहानी, याद ही नहीं रहा दोबारा, ओ ये मेडिसिन तो याद ही नहीं रही। तो क्या हो कि आप पढ़ते रहो इन मेडिसिन को बीच बीच में उठा के, तो क्या है कि आप खाली, अब जो लोग बहुत बिजी है वो पढ़ नहीं पाते, तो नहीं पढ़ पाते तो चलो ये दवाइयां आपको दोबारा पढ़ाने का मतलब ये होता है कि चलो फिर से एक रिमाइंडर हो गया कि हाँ यार ये दवाई, फिर सोचेंगे हम क्लिनिक जाएंगे, फिर देखते हैं कि कोई पेशेंट इस तरह का आ गया। आप थोड़ा सा ये भी तो रिसर्च भी कर सकते हो, देखो पहले 2-4 लोगों को, फिर उनमें स्टडी हो जाती है। स्टडी करने का तरीका तो यही है ना कि पहले आप रिसर्च करोगे तभी तो स्टडी होगी आपकी, लेकिन आप सोचो कि पेशेंट एग्जैक्टली वही लैंग्वेज बोल देगा आके जो हम बता रहा, वो तो होता नहीं है उसके अंदर, वो तो वेरी तो करेगा पेशेंट आपका आकर, फिर भी चलो हम देखते हैं जो मैंने पढ़ाया था उसको कि भाई ये क्या चीज है इसके अंदर, कि ऑरम आर्स को सबसे पहली चीज जो है, जो हमने पकड़ी वो है निगलेक्ट करना। अच्छा ये बताइए कि एक मैं ये पूछना चाहता हूँ, व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन निगलेक्ट एंड इनडिफरेंस। अब ये इनडिफरेंस टू हाउसहोल्ड वर्क क्यों नहीं है, निगलेक्ट क्यों, ये भी एक पढ़ने का तरीका है, नहीं निखिल कभी ये दिमाग में वर्ड आया कि ये वर्ड निगलेक्टेड क्यों यूज किया गया, इनडिफरेंस ही यूज कर देते या केयरलेस यूज कर देते, तो व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन इनडिफरेंस एंड निगलेक्ट।
निगलेक्ट बिजनेस भी है. निगलेक्ट वर्ड कहां कहां यूज हुआ रिपर्टरी में. निगलेक्ट हिज बिजनेस. अब बिजनेस को निगलेक्ट करने में अगर आपने ये रूब्रिक लगाया हो, एक बड़ा अच्छा मैं आपको रूब्रिक दिखाता हूं. मैंने इसलिए बोला बिजनेस निगलेक्ट. में दो मेडिसिन है, ओपीएम और सल्फर. अच्छा ये रूब्रिक लगाया आपने बिजनेस निगलेक्ट, किसी ने? चरण सिंह, डॉक्टर दिनेश, कोई? सर नेगलेटेड नहीं लगाया अभी. हाँ जी सर नहीं लगाया. नेगलेटेड बिजनेस निगलेक्ट नहीं लगाया है ना? नहीं. अच्छा डियाना ने लगाया, तो डियाना बताओ ने कैसे लगाया ये वाला बिजनेस ओपीएम में कैसे लगाया. ओपीएम तो मरता ही बिजनेस पे है. देखिए एक सेकेंड, बिजनेस टॉक्स में और निगलेक्ट बिजनेस में दोनों मेडिसिन पड़ी है. बिजनेस टॉक्स में ओपीएम भी है, सल्फर भी है. जब वो दोनों ही बिजनेस के बारे में बात करते हैं सुबह से शाम तक, तो निगलेक्ट कैसे हो जाता है बिजनेस, और कौन सी स्टेज पे निगलेक्ट होता है? देर आर रीजन फॉर ए पेशेंट टू टॉक अबाउट बिजनेस एंड देर आर रीजन फॉर पेशेंट टू निगलेक्ट बिजनेस. तो क्यों निगलेक्ट करता है वो, जबकि करना नहीं चाहिए, इन दोनों को करना नहीं चाहिए. सल्फर जब बीमार होता है तो अपना काम छोड़ के आ जाता है दवाई के लिए, क्योंकि उसको डर रहता है कि ये तकलीफ, जैसे उसने कहीं सुना है. अरे डियाना तुम ड्यूटी का वर्क को बिजनेस से क्यों जोड़ रही हो? आप काम छोड़ के तो वर्क हो गया ना, बिजनेस कहाँ इसके अंदर. सर यही लगाया है, सल्फर में ही लगाया है, और ऐसे ही लगाया है कि जब बीमार हो तो वो काम छोड़कर दवाई लेने आ जाता है, छुट्टी लेकर घर आ जाता है. भी बिजनेस निगलेक्ट करने की वजह क्या होती है? वजह भी तो वो निगलेक्ट करने की. निगलेक्ट वर्ड क्या है और इंडिफरेंस क्या है इसमें? बिजनेस इंडिफरेंस भी तो हो सकता. आपने कभी सोचा ये वर्ड आप लगाते हो, ऐसा काउंटर वर्ड लगाते हो? मैं लगाता हूं, मैं सोचता हूँ कि निगलेक्ट वर्ड क्यों आया, इंडिफरेंस ही लगा देते हैं इसका ना. कुछ निगलेक्ट कुछ, देखिए निगलेक्ट जब आप किसी को निगलेक्ट करते हो घर में, लोग कहते हैं ना ये मुझे निगलेक्ट कर रही है, मेरी फ्रेंड निगलेक्ट कर रही है. इनडिफरेंस ये होता है, आपको पता ही नहीं चला कि आपके फ्रेंड का भाई कब चला गया, आपने ध्यान नहीं दिया, इतना ध्यान नहीं दिया. निगलेक्ट ये है कि आप ध्यान देते हुए भी निगलेक्ट कर रहे हो उस चीज को, आपने निगलेक्ट जानबूझ के किया. अब ओपीएम वाला जो है वो बिजनेस को निगलेक्ट क्यों कर सकता है, जबकि वो उसको तो बिजनेस चाहिए ही चाहिए है. और ओपीएम के अंदर रूब्रिक भी है, टिमिडिटी ट्रांसैक्शन इन बिजनेस. ये पता आपको रूब्रिक, टिमिडिटी ट्रांसैक्शन इन बिजनेस? कभी कभी हम लोग जो हैं उतना खुल के बोल नहीं पाते कि भी कितना पैसा चाहिए, कितना पैसा लगेगा या कितना होगा. देखो जब आप बहुत ज्यादा बीमार हो जाते हो ना, जब एक हद से पार हो जाती बीमारी और आपसे उस समय, देखो मैं निगलेक्ट कब करना शुरू करता हूँ, आप एक लैंग्वेज है, मैं किसके लिए कमाऊं डॉक्टर साहब, अब कमा लिया, मैं किसके लिए कमाऊं, क्या होगा कमाने से? अब आपने निगलेक्ट कब शुरू करने दिया, आप कब निगलेक्ट करना शुरू करते हो, जब आपको लगता है कि इसको अब कमा के मैंने जीना भी कितना है, अब 10 दिन तो रह गए शायद डॉक्टर साहब मरने वाला ही हूं, अब मुझे लगता है कि चलो अब जितना काम, मैं मेरे को लगता है कि अब जाके ना तपस्या की जाए, कहीं बैठ के अपना बैठ के कहीं पे दूर हिमालय पर्वत पे चले, या छोड़ो कमा लिए जितना कमाना था, अब मुझे पैसे की उतनी लालसा नहीं रही. भाई क्यों नहीं रही लालसा, अब किसके लिए कमाना, कमाने डॉक्टर साहब बहुत कमा लिया, हो गया बस, अब थक गए, अब ठीक है, किसके लिए कमाना? तो जब आप किसके लिए कमाना पे आ जाते तो आप फिर निगलेक्ट करना करते हो. भाई अब बच्चों का क्या, डॉक्टर साहब बच्चे बड़े हो गए अब क्या करें उनका, तो आप निगलेक्ट करोगे उन चीजों को. तो जो चीज आपने भोग ली होती है, भोग लिया, अब उनको आप, आपकी जरूरत नहीं है आपको, तो आप उसको निगलेक्ट करना शुरू करते हो. निगलेक्ट आप किसको करते हो, जिसकी आपको जरूरत नहीं है. अब कल आपको मेरी जरूरत नहीं होगी, अब मैं कॉल भी करूंगा यार आप मुझे निगलेक्ट कर दोगे, अरे ठीक है डॉक्टर साहब, अरे हाँ थे चलो कभी कर देंगे, कर लेंगे. अब आप निगलेक्ट कर रहे हो, निगलेक्ट मतलब आप मेरे को देख के भी नहीं देख रहे हो, मेरी कॉल देख के आप बंद कर देते हो, तो यू आर निगलेक्टिंग मी.
इनडिफरेंस ये है कि आपने ध्यान आपके दिमाग में ही नहीं आया कि मुझे कॉल करनी चाहिए थी। निगलेक्ट ये है कि सामने देख के भी आप निगलेक्ट कर। तो निगलेक्ट का कारण क्या होता है, कभी कभी आप डिस्कंटेंट हो जाते हो, थक जाते हो, आपके अंदर हिम्मत नहीं रहती है। अब देखिए सल्फर जो है ना वो बहुत ही मेहनती आदमी है, परसीवरेंस भी है, रिच भी है, सब कुछ है उसके अंदर। तो जब रिच एक आदमी रिच है, पैसा है उसके पास, जब तक सल्फर के पास वेल्थ है, पैसा है, तो वो ज्यादा मगजमारी करने की गुंजाइश नहीं होती, वो निगलेक्ट करता है चीजों को, क्योंकि वो वेल्थ में पड़ा, वो ऑलरेडी वेल्थ है उसके पास, तो क्या करेगा पैसा वो कमा के, बहुत पैसा है उसके पास, ठीक है ना। जब मेरे पास बहुत सारी चीज है तो मैं क्या करूंगा इसको लेके, और क्या करूंगा फिर, वो क्या करना पैसा कमा के, फिर थोड़ा मन करता थोड़ा आराम करूं। अब वैसे रेस्ट नहीं करता, लेकिन सल्फर को रेस्ट की जरूरत होती है। अब आ रहा हूं सही मुद्दे पे। एक रूब्रिक है सल्फर के अंदर, वो है रिपोज एंड ट्रैंक्विलिटी। व्हाइट वांट्स टू बी रिपोज एंड ट्रैंक्विलिटी डिजायर फॉर। एक बंदा कमाने वाला है, वो सुबह से शाम तक मेहनत करता है, लेकिन जब वो थक जाता है तब वो निगलेक्ट कर देता है बिजनेस। फिर उसको लगता है यार अब छोड़ो, मुझे पता है डॉक्टर साहब की अगर मैं 2 घंटे और काम कर लूं तो मैं 100 रुपया कमा सकता हूं, लेकिन जब मैं थक जाता हूं तो मुझे शांति चाहिए होती है। उस समय फिर मैं चाहे मुझे कोई 1000 रुपया भी देना, तब भी डॉक्टर साहब फिर मैं जाके सो ही जाऊंगा 2 घंटे, फिर मुझे 1000 की भी जरूरत नहीं है उससे। अब आई बात आपको समझ, कौन सा रूब्रिक है जो उसको निगलेक्ट करवाता है, वो करवाता है रिपोज एंड ट्रैंक्विलिटी डिजायर। ध्यान आई समझ बात आपको? और आप कहां लगाए जा रहे हो, वो नौकरी छोड़ के आ गया, वो ये छोड़ के आ गया। जब सल्फर कमा लेता है और थक जाता है, उसकी हिम्मत नहीं रहती है बीमारी की वजह से, उस समय वो फैमिली को भी निगलेक्ट करता है, सबको निगलेक्ट करता है, सबको, बच्चों को भी निगलेक्ट करता है, हर एक को निगलेक्ट करता है। कब काम धंधा छोड़ देता है, क्योंकि उसको उस समय शांति चाहिए 2 घंटे के लिए। 2 घंटे उसको कुछ नहीं समझ में आता, कोई काम धंधा को समझ नहीं आता, तब आप सल्फर को इस रूब्रिक से पकड़ सकते। तो शायद आप कहीं और लगा रहे थे, वो तुक्का कहीं और लग गया। तो निगलेक्ट हाउस होल्ड करने का मतलब ये है कि आपको पता है कि आप गलत कर रहे हो, फिर भी आप निगलेक्ट कर रहे हो, क्योंकि आपकी मंशा जब आप बीमार हो तो आपसे, अब बीमार आदमी ना कभी भी हो सकता है, जरूरी नहीं कि कोई इसको बीमारी हो, कई बार आप इसी से बीमार, आप बड़े हो गए, आपसे घर में किसी ने काम करवाया ही नहीं, जब काम करवाया नहीं। अब जैसे कई जो बच्चे आते हैं, जैसे अब मैं आपको मॉडर्न स्टोरी सुनाता हूँ। मॉडर्न स्टोरी ये है निखिल कि आजकल जैसे पैसे वाले घर में कोई बच्चा है या बड़ा है, ठीक है, उसने कभी घर का कोई काम ही नहीं किया था। अब शादी हो गई, अब उसको तो कभी घर का काम उसने किया ही नहीं था। अब सास और बहू में लड़ाई क्या हो रही है कि वो निगलेक्ट कर देती है घर की चीजों, मतलब पता होते भी अब निगलेक्ट हो रही है, चीजें गलत हो रही है, वहां पे गलती भी हो रही है, चीजें गलत हो रही है, घर का नुकसान हो रहा है उससे, लेकिन वो अब रह नहीं सकती क्योंकि उसको आदत ही नहीं है काम। वो कहती डॉक्टर साहब मेरे को आदत ही नहीं है, अब मुझे लगता है कि मैंने गलती कर दी शादी करके, मुझे शायद इस जगह पे शादी करनी ही नहीं चाहिए थी। अब देखिए रॉन्ग ही हैज डन, ये भी तो हो गया, लोग शादी करके पछताते हैं कि नहीं पछताते हैं, कितने लोग आते हैं शादी करके पछता रहे हो, कोई पछता रहा है भाई शादी करके, हाँ या ना, कोई बोल दे यार नहीं शादी ना की होती तो अच्छा था यार, मैंने करके जा रहे फंस ही गया। दिन में ना वो पछतावा है कि बीमारी में उसको लगता है कि भाई मैंने पाया क्या डॉक्टर साहब, मतलब मैंने पाया क्या, शादी कर ली, सब हो गए, बच्चे भी हो गए, सब बड़े हो गए, सब अपने अपने लग गए, मैंने क्या पाया, मैंने तो कुछ नहीं पाया डॉक्टर साहब, मेरे लिए तो कुछ भी नहीं है ना, इससे अच्छा तो मैं नौकरी करती रहती, शादी ही ना करती। अब ये किससे आपने सुने होंगे, सुने कि नहीं किसी ने, रियाना, हाँ जी सुने कि नहीं ऐसे किससे, रियाना, पल्लवी जी सर सुने हैं, सुने ना, तो ये रॉन्ग ही हैज डन में तो ऑलरेडी बोल ही रही है मैंने गलती करती, हर पछतावा कर रही है, यार शादी क्यों करी डॉक्टर साहब, मेरे तो कभी शादी करनी नहीं थी, मेरे तो अरमान ही बहुत थी, मेरे को तो डॉक्टर साहब ये था कि भाई मैं तो IAS ऑफिसर बनूंगी, MBA करूंगी, नौकरी करूंगी, ये करूंगी, अपने पैरों पे खड़ी होंगी, तो भाई फिर तूने शादी की क्यों? अब डॉक्टर साहब घर वालों के आगे कौन क्या करे, उन्होंने कह दिया भी लड़का मान जाएगा ये शादी करो, हमें करनी पड़ेगी। अब डॉक्टर साहब बड़ा गुस्सा आता है, अब रॉन्ग उसने खुद भी गलती करी, एक तो शादी कर ली हाँ करके गलती कर दी, दूसरा साथ में आ गया रॉन्ग है सफर,
माँ बाप पे गुस्सा आ रहा है, हाइसाइमस हो गई। हाइसाइमस कैसे पकड़ी गई? तो तुम्हें तुम्हारे बाप ने तुम्हारी शादी कर दी। हाँ डॉक्टर साहब, सुनी नहीं मेरी तो किसी ने, मेरी किसी ने सुनी ही नहीं, शादी कर दी। अब मेरे को लगता है मैं घर से भाग जाती, अरे भागी क्यों नहीं मैं, तो अब किस पे गुस्सा है? डॉक्टर साहब गलती तो मैंने करी, अब गुस्सा ये भी है कि फादर से मैं बात ही नहीं करती आज तक। हाँ लेकिन मैं कुछ उनको कहती कुछ नहीं, एक बात ध्यान रखना, मैं कहती कुछ नहीं। मेरे फादर मेरे सामने बैठे रहते हैं, चुप बैठती हूँ, बात कम करती हूँ। मैं कहती कुछ नहीं यार, वो भी अब बुढ़े हो गए हैं, अब मैं क्या लड़के करूंगी क्या उनसे। लेकिन मैं उनको देख के मुझे लगता है यार ऐसा डिसीजन क्यों लिया, क्यों? ये हायर सेमस की आवाज बता रहा हूं, मैंने हायर सेमस क्यों कहा रॉन्ग ही हैज डन में, रॉन्ग ही हैज सफर्ड में। मैंने हायर सेमस की एक परिभाषा दी आपको, क्या परिभाषा दी कि वो जिसके जिससे सफर करता है हायर सेमस, घर वालों की वजह से, खासकर अगर घर वाले इन्वॉल्व हैं और उसको लगता है उसको भी वो काम उनकी हाँ में हाँ नहीं करनी चाहिए थी। जैसा मेरे फादर ने कहा कि ऐसे कर इंजीनियरिंग कर ले, मैंने भी कर ली, है ना, आज लगता है सारे क्यों कर लिया। बहुत कोसता हूँ अपने आप को, क्यों क्यों फादर की बात माने। तो अब फादर मिलते हैं तो क्या होता है, कुछ नहीं, जैसा मैं ऐसे बोल देता हूँ आज इंजीनियरिंग ना की होती तो शायद हो सकता है मैंने भी कुछ और कर लिया होता, एमबीए कर ली होती, मैं भी कहीं फॉरेन चला गया। पर गुस्से में बोलते हो नहीं डॉक्टर साहब, गुस्से क्यों नहीं बोलते गुस्से में भाई, गुस्सा नहीं आता क्या है डॉक्टर साहब? फादर है क्या गुस्सा? अब ये कौन सी चीज है जो उसको गुस्सा नहीं दिलाती हायसाइमस को? रेवरेंस सर, रेवरेंस। हाँ यहाँ वो मार खा जाता है, वो है हायसाइमस। तो हायसाइमस में रॉन्ग ही हैज डन, रॉन्ग ही हैज सफर्ड और रेवरेंस मिला दोगे तो हायर सेमस आपकी क्लियर कट हो जाएगी। और आपको रोज ऐसे पेशेंट मिल जाएंगे, आपको 100 में से 2-4 तो मिल ही जाएंगे जिन्होंने शादी करके गलती कर दी क्योंकि वो एम्बिशन में थे। एक तो मैं हायर का बता रहा हूँ, अब आते हैं ऑरा मास। अब ऑरा मास की भी स्टोरी यही है कि वो चाहती यही है कि उसकी जो है उससे होता ही नहीं है, उसको जिंदगी में वो अपने एक एम्बिशन में खुश है। अच्छा अब देखिए, मैंने इसको ऑरा मास को डिवाइड करके पढ़ने की पहले से मैंने बता रखा है कि आर्सेनिक जो है वो पॉइजन है, ऑरम जो है वो गोल्ड है। अब क्या होता है कि लेकिन क्या होता है, ये दोनों रेमेडीज बिहेव करती हैं अपोजिट इन देयर, भी आर्सेनिक है तो पॉइजन। तो कभी कभी क्या है, आर्सेनिक के अंदर क्या है, माइल्डनेस भी है, एंग्जाइटी फॉर अदर, केयर अदर्स अबाउट एंड फास्टिडियस भी है आर्सेनिक। और ऑरम में क्या है, गोल्ड तो है लेकिन अनफिट फॉर द वर्ल्ड, कॉन्फिडेंस वॉन्ट ऑफ सेल्फ एंड बेगिंग है। अब दोनों के सही नेचर क्या है, आर्सेनिक जो है वो क्रूअल है, इनह्यूमैनिटी है, और ऑरम में ईगो है। दोनों इस वजह से मर जाते हैं कि आर्सेनिक जो है तो अच्छा इंसान, मैंने आपको बताया आर्सेनिक में, आर्सेनिक इज अ वेरी गुड पर्सन, बहुत अच्छा इंसान है, बस वो यही तो चाहता है कि चीजें प्रॉपर हो, अच्छे से हो, डिग्निटी हो, मेंटेन करो, यही तो चाहता है और कुछ नहीं चाहता। और ऑरम में जो है थोड़ा सा ईगो है, वो ईगो की वजह से मर जाता है। मैं 2 मिनट में आया, अब यार तो आर्सेनिक जो है इसमें हम दोनों को पहले इकट्ठा पढ़ लेते हैं क्योंकि ये पॉलीफार्मेसी की तरह दो रेमेडीज है। आर्सेनिक कैन नॉट रेस्ट टिल वर्क इज डन एंड ऑरम कैन नॉट रिफ्यूज द वर्क, ये थोड़ा सा फर्क है। दोनों ही काम के प्रति अच्छे हैं, बट एक को ये लगता है कि जो काम जैसे उसने ले लिया थोड़ा प्रॉपर ढंग से वो कर ले उसको, और वो रिफ्यूज नहीं कर सकता। ऑरम आर्स क्या करता है, निग्लेक्ट करता है ड्यूटी को। अब ये 3 हो गए रेमेडीज, और बट लाइक्स टू बी इन्वॉल्व इन एक्टिविटी। आरम की जो आरम आस की है वो निग्लेक्ट तो करता है हाउस होल्ड ड्यूटीज को, लेकिन वैसे एक्टिविटी में उसको बड़ा अच्छा लगता है। एक्टिविटी मींस टू इन्वॉल्व हिमसेल्फ इन एन ऑक्यूपेशन इन विच देयर इज एनर्जी और लाइवलीनेस। तो आरम इसको अच्छा लगता है एनर्जी और लाइवलीनेस को लाइफ के अंदर, खाली घर बैठ के काम नहीं करना। फॉर हिम और हर हाउस होल्ड वर्क इज ए रूटीन और कॉमन थिंग विच इज ऑफ नो यूज। अब ऑरमर्स क्या है, वैसे अनटाइडी है, इन डिफरेंस टू डोमेस्टिक ड्यूटी है।
अब यहां एक क्वालिटी में फर्क हो गया। और मास इज ओवर कॉन्शियसनेस है, एंग्जाइटी अबाउट सॉल्वेशन। ओवर कॉन्शियसनेस कैसे है? दिस पेशेंट लिव्स विद अ डाउट दैट हिज कंडीशन हैज गॉन वर्स और हिज हेल्थ हैज गॉट ड्रूइंड टू सच एन एक्सटेंट दैट देयर इज परहैप्स नो चांस ऑफ रिवाइवल। यहां तक वो पहुंच गया है, एंग्जाइटी अबाउट सॉल्वेशन की इसको होती। अब ये बहुत सारे रेमेडीज के अंदर है, अब ऑरा मार्स के अंदर भी है, तो इसलिए समझना पड़ेगा कि ऑरा मार्स के अंदर ये रूब्रिक क्यों है, एंग्जाइटी अबाउट सॉल्वेशन। कि आप उसको लगता है कि शायद ये रूब्रिक वैसे आप लगा सकते हैं जिन पेशेंट के अंदर ये रह जाता है, ये पेशेंट के अंदर होता है कि उनकी हालात अब बिगड़ गए हैं। अब ये हो सकता है कि अब चांसेस ये है कि शायद वो अब ठीक नहीं होंगे, तो अब उनको इस बात से घबराहट होती है कि आगे क्या होगा डॉक्टर साहब मेरा। अब एंग्जाइटी हम क्यों लगाते हैं, फियर क्यों नहीं लगाते? मैं थोड़ा सा बताता हूं कि जब एंग्जाइटी वाला कुछ वर्ड बोल रहा होता है, वो ये उसको अगर आप पूछो कि भाई तेरे को क्या लगता है क्यों नहीं ठीक होगा, वो ये नहीं बता पाता कि वो क्यों नहीं ठीक होगा। उसको लगता है कि डॉक्टर साहब मेरे को बस अंदर से घबराहट होती है अपने हालात को देखते हुए कि आगे मेरा क्या होगा, होगा भी कि नहीं ठीक होगा। तो वो क्लियर कट नहीं है एंग्जाइटी में कि होगा कि, इसलिए फियर ऑफ रिकवरी, डाउटफुल ऑफ रिकवरी, एक होता है डाउटफुल ऑफ रिकवरी और एक है एंग्जाइटी अबाउट सॉल्वेशन। तो डाउटफुल ऑफ रिकवरी में तो 50-50 हो गया, एंग्जाइटी अबाउट सॉल्वेशन में ये है कि उसको बस ये सोच के अंदर ही अंदर घबराहट होती है कि उसका होगा क्या अगर वो डॉक्टर साहब, अगर मैं ठीक नहीं हुआ तो डॉक्टर साहब फिर होगा क्या। अब हम उससे पूछ रहे हैं कि तुम्हें क्या लगता है क्या होगा, अब वो यही नहीं बता पाता कि होगा क्या इसके आगे, इसके आगे नहीं पता। तो एंग्जाइटी वाला क्या कहता है, इसके आगे मुझे नहीं पता कि डॉक्टर साहब क्या हो। फियर वाला ये बता देता है कि उसके आगे क्या होने वाला है, क्योंकि वो फ्यूचर को प्रेडिक्ट कर लेता है फियर वाला। So, somewhere he feels he himself is responsible for ruining his health. अब प्रॉब्लम का है ऑरा मार्स की, उसका अपना जो एक्टिविटी लेवल है, ठीक है, वो इतना हाई होता है कि उसकी वजह से वो ये देख ही नहीं पाया उसने क्या गलती कर दी। उसने गलती ये कर दी कि उसने घर वालों को या उसने घर को या डोमेस्टिक चीजों को जिनको इम्पोर्टेंस देनी चाहिए थी, जिससे लाइफ चलती है जिंदगी में, उसकी तरफ ध्यान ना देके उसका ध्यान कहीं और रहा, जिसकी वजह से आज वो डिप्रेशन में है या उसका कोई उससे कोई बात नहीं करता, वो अकेला रह गया है। लेकिन वो बाहर तो अच्छा है, बाहर तो अच्छा है सबके लिए, घर में उसका कोई भी उसको कोई मानता भी नहीं है ना उसको कोई पूछता। तो ये चीज आदमी को रियलाइज तब होती है जब वो घर में इन्वॉल्व नहीं होता, तो तब उसको लगता है कि उससे गलती हो गई। अगर वो काश वो घर वालों के साथ इन्वॉल्व होता या अपने बच्चों को आज उसने कल पूछा होता तो शायद वो भी उसको पूछते, लेकिन उनको उसको कोई पूछने वाला नहीं है क्योंकि उसने कभी किसी को नहीं पूछा, कभी किसी की कदर ही नहीं करी। तो निग्लेक्ट का वर्ड, निग्लेक्ट वर्ड आता है कदर नहीं करना, जब आप किसी की कदर नहीं करते। अब है हमारे पास हेलीबोरस। हेलीबोरस में क्या है, डेल्यूजन दैट ही हैज निग्लेक्टेड हिज ड्यूटी। अब देखिए ये रूबरी कितनों में आ गया, ऑरम में भी आ गया, हायोसेमस में भी आ गया, हेलीबोरस में भी आ गया। जो भी जो लोग हैं जिन्होंने रॉन्ग ही हैज डन किया है, अगर हम डेल्यूजन रॉन्ग ही हैज डन में देखें और साथ में हम लगाते हैं डेल्यूजन निग्लेक्टेड हिज ड्यूटी, तो रॉन्ग कहां से पैदा हुआ? तो आपको ये है कि रॉन्ग हुआ कैसे, इंसान ने अपने आप को गलती कहां मान ली, फंसी कहां फंस गया वो जाकर। तो हम ये देखते हैं पहले एक एक रूब्रिक लगा के, ये काम आप घर पे कर सकते हो आराम से बैठ के, फंसी हैज डन कोई आप रूब्रिक लगाते हैं और आप उसमें आप जाके देख सकते हैं। कितनी मेडिसिन इसमें से अलग हो जाती है। एक रूब्रिक ये भी है, फियर टू निग्लेक्ट हिज ड्यूटी, या फियर है, और बहुत सारे रूब्रिक हैं, निग्लेक्ट इंपॉर्टेंट थिंग्स, ये भी आता है। अब कुछ वर्ड तो है निग्लेक्ट और कुछ है निग्लेक्टेड, तो यहां सब पास्ट में जा रहा है। डेल्यूजन निग्लेक्टेड हिज ड्यूटी, डेल्यूजन रॉन्ग ही हैज डन, दोनों पास्ट में है, प्रेजेंट में दोनों नहीं है। तो यहां पे हम दोनों को क्लब करते हैं अगर रूब्रिक्स को,
तो हमारे पास देखिए डिल्यूजन रॉन्ग ही हैज डन एंड नेग्लेक्टेड हिज ड्यूटी ऑरम हेलिबोरस इग्नेशिया लाइकोपोडियम साइक्लामेन आईएसएमएस नेट्रामार्स पल्साटिला, ये हमारे पास जो मेडिसिन निकल के आती है इतनी सारी मेडिसिन है जिन्होंने ड्यूटी को निग्लेक्ट किया है। अब ड्यूटी और बिजनेस, मैंने इससे पहले वर्ड जो हमने बात करी थी अभी एक डियाना ने कहा कि वो काम छोड़ के आता है, तो ड्यूटी और बिजनेस इन दोनों में क्या फर्क होगा, क्या हम इसको क्लिनिकली लगा पाते हैं या हम लोग पेशेंट के वर्ड पे ही अटक जाते हैं जाके। व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन ड्यूटी एंड बिजनेस, बताएगा कोई? डियाना यहाँ वर्क और जॉब पे अभी पहुंचे नहीं है, जॉब भी वर्क, ड्यूटी और बिजनेस में क्या फर्क है, कौन बताएगा? ड्यूटी में रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं रहता। हाँ बताओ नीरज। आदमी उससे फ्री रहता, मतलब ड्यूटी ओवर होने के बाद एक फिक्स आवर है सर, ड्यूटी करने का एक फिक्स और करने के बाद फिर रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं बचे। अच्छा तुम हॉस्पिटल में काम करते हो ना नीरज? जी सर। तो तुम ड्यूटी करते हो या बिजनेस करते हो? सर सरकारी में ड्यूटी करते हैं और प्राइवेट में बिजनेस करते हैं। नहीं तुम जॉब करते हो, ड्यूटी करते हो या बिजनेस करते हो? गवर्नमेंट के साथ मेरे जो पोस्टिंग है सर वो मेरे ड्यूटी। नहीं नहीं नहीं, तुम्हारे मन में क्या है, तुम क्या कर रहे हो? सरकार को छोड़ दो, सरकार क्या कर रही है, हाँ तुम्हारे प्रति अब तुम ड्यूटी को। अच्छा ये डॉक्टर दिनेश कुमार समझाए, अभी मैं आता हूँ नीरज तुम्हारे पास। डॉक्टर दिनेश आप जानते होंगे ड्यूटी और बिजनेस में क्या फर्क होता है। ड्यूटी सर जो स्वयं अपने आप की जाती है, जिसमें किसी दूसरे का रोल नहीं होता, जो दूसरा नहीं देता, खुद को समझ करके खुद से ही जो किया जाए। अच्छा पेशेंट डॉक्टर दिनेश ये बोलता है कि मैं बीमारी में भी मेरे को ऐसा काम करना अच्छा लगता है, अब घर में लेडी है बीमार है उसको काम करना अच्छा लगता है, तो हमारा ये होता है कि काम करना अच्छा क्यों लगता है, क्या वजह है, मतलब काम क्यों करना, बीमार हो लेटो आराम करो, काम करना क्यों अच्छा लगता है। अब बात यह है कि पेशेंट इसको क्या जवाब देगा, पेशेंट जवाब देता है कि डॉक्टर साहब भी बच्चे हैं घर में और दूसरा कोई करने वाला भी नहीं है। इसके कई जवाब आते हैं, पेशेंट अगर बीमार है, लेडी हो जेंट है, वो अगर घर पे है या उसको चलो ऑफिस है जो भी है ठीक है, वो कहता है कि डॉक्टर साहब मैं बीमार होता हूँ तो अभी मैं काम कर, अब उसने तो काम ही वर्ड बोला, उसने कोई ये नहीं बोला मैं पैसा कमाता रहता हूँ, मैं ये करता रहता हूँ, मैं वो करता रहता हूँ, मुझे अब काम करना है कि काम करता रहता हूँ के पीछे, काम के पीछे क्या कारण हो सकता है। मैं उसे बोलता हूँ पैसा कमाना एक रीजन हो सकता है, रिस्पॉन्सिबिलिटी एक कारण हो सकता है, तुम्हारा अपना ही मन करता है मैं काम करता रहूं, मैं एक्टिव रहूं, ये मन करता है, तुम उसको एक्टिविटी लेते हो, तुम उसको काम लेते हो, तुम उसको पैसा कमाने वाला सोचते हो, तुम उसको जॉब लेते हो, तो कितनी चीजें हो गई, हम एक्टिविटी लगाएं या हम ड्यूटी लगाएं, हम एक्टिविटी लगाएं या बिजनेस लगाएं, एक आदमी को एक्टिव रहना अच्छा लगता है, तो इट डजंट मैटर कि वो क्या करता है, वो ऑफिस जाता है तो उसको लगता है भी और ऑफिस जाना मुझे अच्छा लगता है, चलो दिन भर में एक्टिव तो रहता हूं ना, अब मुझे ये नहीं कि वहां पैसा कमाना है या मुझे कोई ऐसा नहीं है, मुझे लगता है चलो भाई अब किसी की मदद कर दें, सेवा कर दें, कुछ हो रहा है। अब यहाँ बहुत सारी चीजें बदल जाती हैं, जब पेशेंट एक पेशेंट है तो एक ही वर्ड बोला कि मुझे काम करना अच्छा लगता है, अब आपको ये डिफाइन करना पड़ेगा कि वो काम करना क्यों चाहता है बीमारी में, बस। एंड डॉक्टर दिनेश कुमार अब मेरी बात समझ पा रहे हैं? उसका अपना कर्तव्य है चूंकि उसके ऊपर कुछ बोझ है जिसे उसे पूरा करना है। हाँ ठीक है, अब इसका ये नहीं, ये ठीक है, आपने बिल्कुल आंसर सही दिया। अब बात ये है कि तुम तो पेशेंट हो ना, तुम्हें बोझ से क्या मतलब, भाड़ में क्या बोझ, आराम करो छोड़ो, डॉक्टर साहब बच्चे छोटे हैं, अरे छोड़ो ना, बच्चे तो छोटे सभी के होते हैं, तुम्हें क्या जरूरत पड़ी है। अब बात है आपको फीलिंग की, अब जैसे हम कहते हैं डॉक्टर सहगल मेथड में डीप फीलिंग कैसे लेते हैं, डीप फीलिंग तब तक नहीं आती जब तक आप पेशेंट को कॉर्नर में नहीं ले जाते डॉक्टर दिनेश। हाँ यस सर। अभी आपने आपने पेशेंट से पूछा ये काम क्यों करते हो, डॉक्टर कोई करने वाला नहीं, ठीक है ये होता है ना आंसर? हाँ होता है सर। फिर आप क्या करते हो, रूब्रिक लगा देते होगे या कुछ करते होगे या छोड़ देते होगे या आगे जाते होगे?
सर उससे आगे क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि तो नहीं करने वाला तो कोई बात नहीं, पढ़े रहने दो या बच्चों को बोलो बाहर से पिज्जा ऑर्डर कर ले, तो फिर वो बोलेगी नहीं नहीं ऐसे तो बच्चों की हेल्थ खराब होगी, तो वो उसकी सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी हो जाएगी। नहीं ये तो वो बताएगी, आपको नहीं बता रहा, आपको आप खुद क्यों बता रहे हो सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी, आप उसको बोलने दो। भाई बात ये है कि आप ये पूछ रहे हो कि भाई घर में कोई काम करने वाला नहीं है तो घर वाले सारे कहाँ चले गए, तो बच्चे नहीं है, सास नहीं है, माँ नहीं है, बाप नहीं है, सिस्टर नहीं है, कोई घर में कोई नहीं है, मतलब सारे अकेले हो क्या? नहीं डॉक्टर साहब बहन तो है, तो फिर वो काम ही नहीं करती, फिर वो नहीं करती तू भी मत कर। नहीं डॉक्टर साहब फिर वो नहीं करती तो मैं क्यों ना करूँ, ना कर वो नहीं करती तू भी ना कर, तू अपना ही कर फिर, तू रोटी सब क्यों बनाती, अपने बना खा के सो जा। नहीं डॉक्टर साहब मुझे अच्छा लगता नहीं कि वो भूखे रहे। अरे भाई तेरे दिमाग में क्यों गुजरा भूखे रहे ना रहे, वो रहे रहे, तू अपने को क्यों तड़फा रही है? अब बात यह है कि डॉक्टर साहब नहीं बात है कि चलो ठीक है मेरी माँ मेरी वो बहन नहीं भी करती है तो मेरी ड्यूटी ना, ये आती है सेंस ऑफ ड्यूटी। तो सेंस ऑफ ड्यूटी आती है जहां आप अपने को रिस्पॉन्सिबल समझते हो कि नहीं भाई बाबा पे डॉक्टर साहब चाहे ठीक है मेरे को नहीं पूछते वो, फिर मेरी ड्यूटी तो बनती है। तो ड्यूटी में क्या होता है कि देर इज नो मॉनेटरी गेन, उसमें पैसा इन्वॉल्व नहीं ज्यादा होता, उसमें एक सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी ज्यादा होती है 95%, और 5% अगर पैसा मिल जाए तो अच्छा है, जैसे चैरिटेबल ड्यूटी हो गई, या आप आपका भगवान के प्रति ड्यूटी है, पेरेंट्स के प्रति ड्यूटी है, माँ बाप के प्रति, बहन के प्रति। तो मैं बहन के लिए डॉक्टर साहब इसलिए करती हूँ चाहे छोटी है तो मेरी ड्यूटी ना डॉक्टर साहब होगी, तो वो ड्यूटी को समझती है इसलिए ड्यूटी मान लेती है। अब बात यह है कि जॉब क्या है, जॉब में क्या होता है कि आपको 70% एक्टिव या 70% आपको पैसे मिलते हैं और 30% आपको उसकी एक्टिविटी में मजा आता है जॉब करने में। डॉक्टर साहब जॉब करने में बड़ा आता है, जाते हैं थोड़ा घूम फिर लेते हैं, जॉब में मजा क्या है? ऐसा दोस्त गपशप में लग जाती है, थोड़ा नौकरी में जाके पैसे भी आ जाते हैं, घर भी चल जाता है, वो जॉब हो गई। बिजनेस में क्या है कि ट्रूली ट्रूली 100% पैसा ही दिमाग में, 100% पैसा दिमाग, उसमें 1% भी नुकसान नहीं हो सकता, उसे कहते हैं बिजनेस का। तो नौसा अगर तो भाई ये बताओ कि अब तुम्हें काम पे जाना है, ठीक है, अगर ये काम तुम्हारा अपना होता तो अब तुम्हारी जॉब पे है, तुम जॉब से छुट्टी लेके घर में बैठ गई, ठीक है, जॉब से तुमने छुट्टी ले ली क्योंकि तुम्हें ड्यूटी पूरी करनी है घर की। अगर तुम्हारी जॉब अगर तुम्हारी बिजनेस होता तब ऐसा, तब तो नहीं, मैं तो फिर मेरे को बिजनेस की पड़ती, लेकिन अभी तो है नहीं। तो बिजनेस में आदमी दूसरे के लिए इतना नहीं सोच पाएगा, अच्छा मेरा ऐसा ऐसा है घर में बीमार है, मेरा बिजनेस है वो सफर ना करे तो मैंने घर में आया रख दी माँ के लिए, क्योंकि मैं अब ऐसा मेरे को तो बिजनेस करना ही है ना, मैं पैसे कैसे छोड़ सकता। तो यहाँ एक ये एक मेंटेलिटी सेट कर देती है इंसान की, तो वो आप किससे बात कर रहे हो, वो बिजनेस माइंडेड है, वो ड्यूटीफुल है, वो अपने प्रति ड्यूटीफुल है, वो अपना ध्यान देता है, अपनी बॉडी पे ध्यान देता है, वो ड्यूटीफुल है, मुझे पैसा कमाना है, मैं ठीक नहीं रहूंगी तो पैसा कैसे कमाऊं। तो ये होता है कि पेशेंट का जो माइंड है वो ज्यादा इन्वॉल्व किस चीज के अंदर है। तो मैं आपको आज इतना मैंने आपको रॉन्ग पढ़ाया, तो हो सकता है आप राइट चलो रॉन्ग पढ़ने के बाद, कम से कम आज ये तो आपको लगेगा कि यू हैव लर्न समथिंग राइट इवन दो इफ यू आर रॉन्ग और नॉट। क्यों निखिल कैसा रहा आज का सेशन? सर बहुत ही अच्छा रहा, ये रॉन्ग कई बार आपसे पढ़ चुके हैं पर हर बार ऐसे जो नया ही लेवल आता है, काफी कुछ नए रूब्रिक्स और हम आर्स को पहली बार कुछ नई तरीके से मैंने पढ़े, ठीक है। और डॉक्टर दिनेश आपका कैसा रहा एक्सपीरियंस? सर डीपली कुछ वर्ड्स को समझने की समझा गया है, वाइस क्राइटेड को हम एक नए तरीके से समझे हैं। हाँ ये जो इंट्रोस्पेक्शन, इसे मैं पहले सिर्फ ये समझता था कि ये सिर्फ अपने बारे में आत्ममंथन करना है, जैसे वो हिंदी का शब्द है आत्ममंथन करना है, लेकिन इसका मतलब है अपने बारे में सब कुछ समझ करके अपनी गलती को भी समझना। हाँ तो चलिए अब आप एंजॉय करिए अपनी प्रैक्टिस को और
फिर मिलते हैं अगले सेमिनार में। हाँ सर, आप थोड़ा फ्रीक्वेंटली प्लीज किया करो सेमिनार। चलो ठीक है, आपकी बात को गौर करेंगे और फ्रीक्वेंट करेंगे, ठीक है? ठीक है, थैंक यू, बाय बाय सर। थैंक यू वेरी मच सर।